Pranam sir, shall I start? Yeah, 2 minutes. Okay. Rajesh, shall we start? हाँ सर, हाँ जी जी नमस्ते सर। प्रणाम सर। प्रणाम सर, शुरू करें सर। हाँ शुरू कर। ओके। या सादर अभिनंदन। या सादर अभिनंदन एवं वंदन। Good evening to one and all present here. Myself, Dr. Jyoti Verma, welcomes all the participants on the behalf of IIAR in the world of Rash Shastra, a platform to learn about Sukshma, Shipra Arogya Daini, so-called Ras Aushadhis as emergency medicines. IIAR, Indian Institute of Ayurveda and Research, was inaugurated by Professor Siddhinandan Mishra sir in Bellary in the year 2018. This e-institute hopes you to teach students and Vaidyas the basics and the clinical applications of Ras Aushadhis and how to advance and propagate this science in India and abroad, as it is our heritage to serve humanity. Professor Siddhinandan Mishra ji is founder of IIAR. Dr. Gopikrishnan sir, an eminent personality and whole and soul of IIAR, is co-founder of IIAR, and Mrs. Vasanti Gopikrishnan sir, ma'am, is the director of IIAR. We, all the team, continuously working with our efforts for successfully completion of many e-courses. This is the first platform, e-learning platform, to make students to enrich their knowledge about Rash Shastra. IIAR has successfully completed session on clinical utility of Maharasas, in which the discussion of Abrak went for 7 hours. We also successfully completed our next session on diabetes and use of Ras Aushadhis in diabetes. And in continuity with this course, we also hosted and successfully completed advanced course in diabetes management and its complications. We also completed a session on Kriyakala and management by various Ras Aushadhis at different stages of Rogavastha. In this series, we are also having a new session, upcoming session on Uprasa, which will be hosted very soon, and it will be intimated by our websites. In due course, we are also having lots of sessions by eminent speakers, guest speakers like on Vishvarga, on Atyayik Chikitsa. We are having most of the free videos and which will be updated on our website. We also have a website which you can assist, and its address is www.iiar4.in. We are also hosting very new sessions which will be intimated by the website. So
today we feel proud and honored to greet Dr. Rajesh Thakkar sir, who is eminent personality, and he will be enlightening us with his great knowledge on a most awaited session, Atyayik Chikitsa Mein Das Aushadhi Anubhav. With his permission, I am sharing his views regarding, and let me introduce to eminent personality and a great guru. Vaidya Rajesh Thakkar sir is an eminent personality, managing director and chief Ayurveda physician of Nisarg Ayurveda Hospital and Research Private Limited, Ahmedabad, Gujarat. Sir is an eminent personality who has a great hospital setup of 3 crore, which is the first hospital in Gujarat to be registered under the Mediclaim, with total staff of 14 members and 3 AMLs. Sir has 5 franchisee clinics and 2 Ayurvedic hospitals in Gujarat, and soon it will be expanded all over the India. Sir has 850 Ayurvedic products by Nisarg Ayurveda. Sir has taught and trained 48 MD physicians and 97 Ayurvedic scholars through Guru Shishya Parampara, and this process is still going on and to spread the knowledge. Sir, it is great pleasure to announce that Sir is honored with Chief Minister Shri Vijay Bhai Rupani with Gujarat Nu Gaurav Award in a prestigious ceremony on date 21st July 2019. He was also honored by Rajyapal O.P. Kohli ji with Ayurveda Seva Chudamani Award at Bhubaneswar 2015. Sir is qualified, eminent and renowned Ayurveda physician in the field with Panchkarma and clinical experience of 25 years. He has successfully treated more than 20,000 patients and performed 52,000 Panchkarma therapies in 25 years with records. 160 allopathic MD doctors got benefited from the ailments through Ayurvedic and Panchkarma treatment. He has also treated 4,000 patients having either critical or emergency illness through his expertise in Das Aushadhis and Swarn Yogas. Sir is hosting 9 Gujarati channels, invited him for more than 500 times as Ayurvedic physician guest in the live telecast programs. He has been awarded as Safal Yuva Vaidya Award by Health Minister Gujarat in March 2007, organized by Vishwa Ayurved Parishad. More than 3,500 couples got their dream child from his program Suprajam, a concept, a great prakalpam for infertility and garbh sanskar, which includes pre-conceptional to post-delivery programs in forms of various rasaushadhis and masanumasikaram. Sir, we are really very grateful to you, and we are welcoming you on the behalf of IIR. And it's our pleasure to have your Ashirvad in form of your knowledge to all the students. Pranam, sir. Pranam. Most welcome, sir. Thank you. Thank you. Aap dono ko mera pranam. Hriday se pranam. Pranam, sir. Sir, aap start kar sakte hain. Yes. Jai Dhanvan. भगवान धन्वंतरि को याद करके हम हमारा सेशन शुरू करते हैं। आज का विषय रसशास्त्र का है, तो जो आदि रस विद्या के जो जनक है, शिव शक्ति को भी याद करते हैं, शिव शक्ति को प्रणाम करते हैं, क्योंकि रसशास्त्र उसी से जुड़ा हुआ है। उनका भी हमें आशीर्वाद मिले, और मेरे वक्तव्य में मैं जो बोलने वाला हूँ उसमें ऐसा है, मैं प्रैक्टिकल का आदमी हूँ, रेफरेंसेस वगैरह होता है, लेकिन मेरी एक आदत यही होती है कि जो भी चीज है इसका शोधन करना, मारण करना, इसको कुपी पको है, खरलीय रसायन है वगैरह जो भी है, एक बार लिया उसकी फलश्रुति क्या है वो दिमाग में बैठ के बिठा के उसके बाद में इसको कैसे कैसे उपयोग करना है वो सबसे मेरे दिमाग में वो मैं फिक्स करके रख देता हूँ कि ये कंडीशन है
तो इसको ऐसे ही उपयोग करना है। ये कंडीशन है, आम वातारी रस है तो रूमेटिक पेन किलर के हिसाब से इसको यूज करना है। वात गजांकुश रस है तो न्यूरोमस्कुलर या न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर में एज ए पेन किलर यूज करना है, स्पेसिफिकली विथ स्पाइनल प्रॉब्लम, तो मैं उसको ऐसे फिक्स करके रखता हूँ। इसलिए मैं प्रैक्टिकल का आदमी हूँ, कुछ भी कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, इमरजेंसी क्रिटिकल वाला, बहुत सारे ढेरों सारे मेरी लाइफ में जो पेशेंट्स मैंने देखे हैं उसमें सब चीज का ये होता है कि मेरे पास प्रैक्टिकल आंसर मैंने ढूंढ के रखा हुआ है, हर एक चीज का है कि इसमें ये है। दूसरी एक बात कि रसशास्त्र का विषय है तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ, मुझे कोई बंधन नहीं नड़ता, कोई भी तो मेटल टॉक्सिसिटी है, ये रसशास्त्र है, किडनी रस भस्म वगैरह है, किडनी को डैमेज करेगी, लीवर को डैमेज करेगी, मैं इतना कॉन्फिडेंटली ढेरों बार मेरे 500 टीवी कार्यक्रम जो हुए हैं उसमें, मेरे लेक्चर जो हुए हैं उसमें, और मेरे हजारों दर्दी जो आते हैं सबको अनेकों बार मैं बोल चुका हूँ कि अकेली भस्म और रस रसायन से, मैं किडनी फेल के दर्दी को अभी टैकल कर सकता हूँ। जो बोलते हैं कि भस्म से किडनी फेल होती है, किडनी फेल हुई दर्दी को आप लेके आइए, उनको सिर्फ और सिर्फ आयुर्वेदिक रस रसायन से, आयुर्वेदिक भस्मों से। जो भी लोग आक्षेप करते हैं, एलोपैथी वाले, हमारे वाले भी लोग होते हैं कुछ, तो इसका उपयोग करने में झिझकते हैं, तो उनको मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ, आंख बंद करके इसका उपयोग कीजिए। अमृत समान है साक्षात पारद और गंधक। पारद साक्षात शिव का अंश है, गंधक है साक्षात पार्वती माता का अंश है, शिव शक्ति है। कोई भी चीज रूम टेम्परेचर के ऊपर बनाई हुई कज्जली काले रंग की होती है, और जैसे कुपीपक्व रसायन बना लिया तो कितने 400, 500, 600, 800 डिग्री टेम्परेचर जाता है, उसके बाद बना हुआ रस सिंदूर है, दोनों में अंतर है, लेकिन इतनी ताकत रखते हैं कि रस सिंदूर कोई भी काष्ठ औषधि की या दूसरी वस्तुओं के साथ उसका मेलजोल करके दुनिया का ऐसा कोई भी रोग नहीं है जिसको आप जीत नहीं सकते। रीजनरेशन कैन पॉसिबल इन ऑल ऑर्गन पैथोलॉजी, दैट्स माय ओपिनियन। रस सिंदूर इज अ मास्टर ड्रग, इसको उपयोग करना जो है वो हमें आना चाहिए, हमारी श्रद्धा का लेवल वहां तक ले जाना है कि हम इसका उपयोग कैसे कर सकते हैं। कुछ भी मतलब लीवर फेल्योर, किडनी फेल्योर, कोई भी अंग का निष्क्रियता होना, उसके अंदर भी सब सारी रस रसायन हमारी जो है वो उपयोग हो सकता है। इसमें करीबन मैंने कुछ मेरी लाइफ के जो केसेस है उसका एविडेंस मैंने निकाल के रखे हुए है, और उसका मैं आज प्रेजेंटेशन करने वाला हूँ। सबसे पहले एक एक केस की हिस्ट्री बोलूंगा। मैंने बोला मैं प्रैक्टिकल का आदमी हूँ, थियोरेटिकल मेरे पास कम मिलेगा, लेकिन प्रैक्टिकल जवाब होगा तुरंत कि हाँ अभी ये हो रहा है, सांस फूल रही है, अभी पेट में जबरदस्त दर्द हो रहा है, या अभी चेस्ट पेन हो रहा है, हृदय से रिलेटेड कुछ भी है, तो उसके अंदर क्या करना है। बीपी सूटअप होके 180 to 200 हो रहा है, अभी आयुर्वेद में क्या करना है, अभी इसी कुछ आधे घंटे में या 15-20 मिनट में या एक आध घंटे में उसके ऊपर हम कंट्रोल कर सके, ऐसा क्या है, तो वो मैं जवाब रखता हूँ, वो मेरा प्रैक्टिकल अप्रोच है। कुछ भी चीज है, कोई भी इमरजेंसी आ गई, कुछ भी है तो उसके अंदर टैकल कर सकता हूँ मैं। सबसे पहली बात करूं, एक ब्रेन डेड पेशेंट है, करीबन 7-8 साल पहले की 2012-13 की मैं 2012 की मैं बात करता हूँ, दिसंबर महीने का समय था। अहमदाबाद की एक बहुत बड़ी कॉरपोरेट हॉस्पिटल में 43 ईयर का मेल पेशेंट दाखिल हुए थे। उनको जो तकलीफ थी वो ब्रेन डेड पेशेंट थे, करीबन 6 दिनों से वो दाखिल हुए थे, ब्रेन स्ट्रोक आने की वजह से और बहुत सारा खून बह जाने की वजह से, क्योंकि वहां लोकल जो नॉर्थ गुजरात का एक सिटी है डीसा करके गांव, वहां पे वो दाखिल हुए थे शुरू के एक आध दिन, उसके बाद में अहमदाबाद में लाए गए थे, लेकिन वहां जब थे तो कुछ प्रोसीजर करने की वजह से पैलेट और उनका सब डिस्टर्ब हो चुका था,
तो उनमें क्या है कि एंडोस्कोपी वगैरह का कुछ प्रोसीजर करने की वजह से नहीं हो रहा था, तो अंदर से गलती से ये प्रोसेस की वजह से नुकसान हुआ था, उसकी वजह से बहुत सारा खून बह चुका था और उसके बाद में वो ब्रेन डेड हो चुके थे। और करीबन 6 से 7 दिन के बाद मुझे बुलाया गया था, मैंने विजिट किया, लेकिन 1 या 1.5 दिन के बाद उन्होंने दवाई शुरू की। पहले उनको था कि नहीं आयुर्वेद दवाई देंगे तो क्या होगा, कैसे होगा। गुजरात के करीबन 6 सुपर स्पेशलिस्ट न्यूरोलॉजिस्ट जे थे, उनकी सलाह के अनुसार उसमें कुछ भी नहीं हो सकता है। ब्रेन डेड पेशेंट में आज तक ऐसा नहीं हुआ है कि कोई किसी को रिजल्ट मिला हो, लेकिन मैंने उनको ट्रीटमेंट किया, ट्रीटमेंट के लिए तैयार किया था। पेशेंट का ट्रस्टवर्दीनेस इतना था कि कुछ भी करके इनकी दवाई लेनी है। तो कॉरपोरेट हॉस्पिटल में जब भी मैं जाता हूँ, मेरी एक फिक्स क्राइटेरिया रहता है कि नहीं, तुम्हारी हिस्ट्री शीट में मेरा नाम आना चाहिए, तुम्हारे मैनेजमेंट और तुम्हारे अटेंडिंग जो भी स्पेशलिस्ट डॉक्टर है उनको ध्यान में रहना चाहिए कि मेरी ट्रीटमेंट चल रही है और इसी दिन से ये आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट शुरू हुआ है। इसको मैं सात्विक दादागिरी बोलता हूँ। वो नहीं है तैयारी है डॉक्टर की या हॉस्पिटल मैनेजमेंट की, तो मैं ट्रीटमेंट नहीं दूंगा। जहर से भरे इस जमाने में अमृत बेचने बैठा हूँ, तो इतनी तो तैयारी आपको रखनी है कि अमृत रहना है तो आपको मेरी एंट्री अंदर कायदे से करवानी होगी, ताकि आपकी रिकॉर्ड में रहे कि ये परिवर्तन जो आया है वो आयुर्वेदिक दवाई की वजह से आया है। आप ऐसे ही जो तकलीफ थी वो डॉक्यूमेंटेशन कर रहे थे, लेकिन परिवर्तन क्यों आया तो आपके रिकॉर्ड में वो मेंशन होना चाहिए। इसके लिए मैं ऐसा करता हूँ, वो मेरी विजिट के 1.5 दिन के बाद प्रिस्क्रिप्शन जो लिखा हुआ था उनके हिसाब से ट्रीटमेंट शुरू हुआ। पहले ऐसा था कि जब भी अराइल ट्यूब से इसको देने, क्योंकि पेशेंट तो ब्रेन डेड था तो कोई ऑप्शन नहीं था, तो आरटी फीडिंग से दवाई देने का आयोजन किया गया, लेकिन आरटी फीडिंग के लिए भी कुछ प्रॉब्लम आ रही थी। तो एक ENT, एक एनेस्थेसियोलॉजिस्ट और उनको जो अटेंड कर रहे थे वो न्यूरोलॉजिस्ट, ये तीनों की प्रेजेंस में बहुत कुछ दिक्कतें आई। उसके बाद में आरटी फीडिंग का सेटिंग हुआ और तीनों ने जब ये सेट करके दिया, उसके बाद में हमारी मेडिसिन आयुर्वेद की शुरू हुई। सबसे वंडर ये है, सबसे वंडर, मेरी लाइफ का टॉप प्रायोरिटी का एक केस है, इसलिए मैंने सबसे पहले लिया है। सिर्फ 38 मिनट, सिर्फ 38, इसको इमरजेंसी कितनी बोल सकते हैं कि 7-8 दिनों से जो दर्दी एडमिट था, पूरा वेंटिलेटर के ऊपर था, बहुत सारे सुपर स्पेशलिस्ट न्यूरोलॉजिस्ट के ऐसा कहना था कि जैसे ही वेंटिलेटर का सपोर्ट दूर हुआ, डेथ है वो अवेटिंग है। इतनी खराब कंडीशन थी, क्योंकि करीबन 1.25 लीटर खून उनके बॉडी में से निकल चुका था और उसकी वजह से जो डैमेज हुआ था वो अनरिपेरेबल था, ऐसा उन सब एक्सपर्ट लोगों का कहना था। लेकिन ऐसा हुआ कि 38 मिनट तक हमारी दवाई गई, सिर्फ 38 मिनट में पूरा ICU बेड, जैसे पेशेंट अपनी बेड के ऊपर उछल रहा था, इतनी अंदर से ताकत आई, इतनी ताकत आई कि अंदर से ऐसे ऐसे उछल रहा था वो। सब अटेंडिंग न्यूरोलॉजिस्ट से वो अचंभे में हो गए थे, ये क्या हो रहा है, ब्रेन डेड पेशेंट में सेंसेशन हो रहा है, मोटर सिस्टम पूरा एक्टिव हो रहा है, ये क्या हो रहा है, हम लाइफ में पहली बार हो रहा है, 32 ईयर्स के हमारे एक्सपीरियंस में पहली बार हम देख रहे हैं कि ब्रेन डेड पेशेंट में इतना सेंसेशन, पूरा ये मोटर सिस्टम एक्टिवेट हो रहा है। लेकिन कुछ तकलीफ ऐसी थी कि कुछ समय के बाद, क्योंकि ब्लड लॉस इतना था, पेशेंट की दूसरी जो डैमेज ऑर्गन की हुई थी वो इसकी वजह से डैमेज जो हुई थी उसकी वजह से मल्टीपल ऑर्गन फेल्योर की तरफ जा चुका था पेशेंट, इसीलिए डेथ तो हो गई कुछ दिनों के बाद। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, आयुर्वेद की वजह से मेरे दिमाग में जो पूर्ण श्रद्धा का लेवल था वो इतना 10 गुना बढ़ गया कि 38 मिनट में ब्रेन डेड पेशेंट अपने बेड के ऊपर उछल सकता है, ये मैंने अंदाज नहीं किया था कि ये हो सकता है, लेकिन हो रहा, हो गया है। इसमें रसराज रस, बृहत वात चिंतामणि रस, इतनी कारगर औषधियां हैं, समीर पन्नग रस भी इसमें होता है, पंचामृत लोह गुगुलू भी हमने उस टाइम पे ऐड किया था। ये करीबन दिन में 4 बार हम अलग अलग खुराक में
जो प्योर रसौषधियां थी उसको हम देते थे, उसके बाद में करीबन 3 से 4 घंटे के बाद में कुछ काष्ठ औषधि वगैरह थी तो उसके बाद में देते थे। ऐसे करके 2 बार रसौषधियों और 2 बार काष्ठ औषधि, ऐसे करके दिन में 4 बार हमने डोज डिसाइड किया हुआ था और वो दिया। करीबन मेरी लाइफ का सबसे ज्यादा अचीवमेंट, उसके बाद में लोगों ने मुझे ए आयुर्वेदिक सुपर स्पेशलिस्ट के तरीके से देखना शुरू किया। और करीबन मैं आज बोल सकता हूँ, कॉन्फिडेंटली बोल सकता हूँ, सिर्फ कोविड में, सिर्फ कोविड काल की दूसरी लहर में मैंने 36 विजिट कॉर्पोरेट हॉस्पिटल में कर दी। बहुत सारे अभी तो ऐसा है कि ऐसा नाम लोगों ने बना दिया है कि कोई भी इमरजेंसी कंडीशन है, ऐसी कुछ भी कंडीशन है, अहमदाबाद की सिविल हॉस्पिटल से रिजेक्टेड मोर देन 300 कैंसर के पेशेंट मेरे यहाँ अभी ट्रीटमेंट चल रही है। सार्कोमा था, पूरा 2 बार ऑपरेशन किया हुआ था, इतना बड़ा घाव था कि प्लास्टिक सर्जन और वास्कुलर सर्जन ने जो ग्राफ्ट किया था वो 3 दिन में पिघल जाता था। पूरा अंदर ग्राफ्ट किया, पूरा अंदर नहीं, इतना कोथ जिसको हम बोलते थे हो जाता था, उसके अंदर भी इतना अच्छा इंप्रूवमेंट है। हमारे पास फोटो भी है उनकी, तो वो भी हमने करके दिखाया है। तो ये कंडीशन हो रहा है कि एज ए सुपर स्पेशलिस्ट आयुर्वेद में कोई हो सकता है, और इसके लिए सबसे पहला श्रद्धा होनी जरूरी है, और दूसरी एक बात है कि हमारा समर्पण जो है और साहस जो है दोनों चाहिए। मैं श्रद्धा के बारे में, हमारे गुजराती में एक कहावत है उसको मैं यहाँ उल्लेख करना चाहूंगा, श्रद्धा जो मारी लई गई मैंने मंजिल पर, श्रद्धा ज मारी लई गई मैंने मंजिल पर, रस्तो भूली गयो तो दिशाओं फरी गई। इसका हिंदी ट्रांसलेशन में करूं कि मेरी श्रद्धा इतनी है रस औषधि और हमारी आयुर्वेद की सब औषधियों में कि मेरी श्रद्धा है मुझे मंजिल पे ले गई, मेरी श्रद्धा इस कदर मेरी मंजिल पे मुझे ले गई कि अगर रास्ता भटक गया तो दिशाएं घूम के सामने आई गई। पूरी दिशा जैसे ब्रह्मांड ऐसे घिल के मेरा मैं भटक रहा था तो पूरी दिशा घूम के सामने आ गई और मुझे मंजिल पे पहुंचा दिया। ये है श्रद्धा का लेवल। में कोई भी डोज या कोई भी एलोपैथी का डॉक्टर या कोई भी पेशेंट ऐसा उसके सपरेशन में मैं नहीं आता हूँ कि नहीं ये करना है। कोई डोज के बाबत में 4-4, 6-6 गुना डोज जो शास्त्रों में लिखा है, मतलब और हम प्रैक्टिकल में उसका बहुत कम यूज करते हैं लेकिन शास्त्रों में लिखा है तो वो साहस करके मैं यूज करता हूँ और बहुत सारे ऐसे रिजल्ट मैंने देखे हैं। सबसे पहला मैंने जो एग्जांपल दिया वो ब्रेन डेड पेशेंट का था। दूसरा एक है कार्तिक भाई करके थे, 62 ईयर के मेल पेशेंट थे। उनका केस था करीबन IHD का था, CAD और कंजेस्टिव कार्डियक फेल्योर। 18 डेज से अहमदाबाद की अपोलो हॉस्पिटल में ICU में एडमिट थे। LVEF उनका जो था, लेफ्ट वेंट्रिकल का इजेक्शन फ्रैक्शन सिर्फ 12%, सिर्फ 12। वो पेडल इडिमा 4+ और वो पूरे सर्वांग शोथ भी 3+4+ के आसपास प्लस माइनस होता रहता था। मैं जब विजिट में गया ICU में तो यहाँ के गुजरात के बहुत ख्यातनाम इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट है, उन्होंने बोला है कि प्रोग्नोसिस वेरी वेरी पुअर, कोई होप नहीं है इसमें, क्योंकि इसमें एक एंटी प्रो BNP करके आता है, एक प्रोटीन होता है जो मसल से रिलीज होता है। तो उसका जो नाप था, मैं जब गया तो डेट थी 27 सितंबर 2019, तो उसके पहले का 3 दिन का जो रिकॉर्ड है, सॉरी 6 दिन का, 18 सितंबर को 11,400 था एंटी प्रो BNP। ऐसा बोला जाता है कि पूरा जैसे हृदय इतना जोर करके वो प्रोटीन खींच खींच के निकाल के मसल्स को स्ट्रेंथ करके भेज रहा है लेकिन खून पहुंच नहीं रहा है, ऐसी कंडीशन थी। तो उसका जो 250 होना चाहिए वो उसके बजाय 11,415 था 18 सितंबर को। उसके बाद 21 सितंबर को 11,500 हुआ था और 27 सितंबर को जब मेरी विजिट हुई तब 16,000 तक पहुंच चुका था। मतलब प्रोग्नोसिस वेरी पुअर, कोई चांस नहीं है इसमें, कोई चांस नहीं है कि ये आदमी का हृदय फिर से काम हो सके।
पूरा कार्डियक फेल्योर का केस था। मैंने बोला उसमें भी ऐसा हुआ कि लोगों को जो आयुर्वेद की जो प्रति गुलामी की जो सोच है वो नहीं काम करने देती, तो चारों जो डॉक्टर्स की टीम थी वो मैंने बहुत कन्विंस किया लेकिन नहीं बात हुई। फिर दूसरी बार मैं गया, मैं जैसे अहम भी रखता हूँ लेकिन जब भी अहम नहीं बोल सकते लेकिन इसको हमारा एक स्वाभिमान बोल सकते हैं कि उन्होंने मना कर दिया कि नहीं ऐसे परमिशन नहीं देंगे, कुछ हो गया तो क्या है, आप अपनी हॉस्पिटल में लाके दाखिल करिए, हम नहीं करेंगे। मैंने बोला लो एज पर लो मुझे परमिशन नहीं है आईसीयू सेटअप करने की, तो इंफ्रास्ट्रक्चर आपका रहेगा, पेशेंट के रिलेटिव की विलिंगनेस है तो आपको पॉजिटिव होना है, आपके पास नहीं है कुछ भी, आपने सब कुछ कर दिया है 33,000 का यूरोकाइनेज और सब इंजेक्शन वगैरह दे दिया, डिगोक्सिन करके जो आर्टिफिशियल इतने स्टिम्युलेंट दे के रखे हुए थे कि उसके बाद में कोई नहीं है, उसकी वजह से ही ये एंटीप्रो बीएनपी बढ़ा हुआ था, तो उसके बाद भी नहीं हुआ। मैंने बोला कि एक चांस है इसको आपको देना चाहिए, आप पेशेंट के प्रति दया और करुणा करके इसको यस कीजिए। दो तीन बार, तीसरी बार जब मेरी विजिट हुई, तीसरी बार मेरी मीटिंग हुई, दो बार फोन कॉल के ऊपर, उसके बाद में मैं फिर से गया तो उन्होंने यस किया कि हाँ आप ये शुरू कर सकते हैं। मैंने बोला सिर्फ तीसरा डोज, सिर्फ तीन डोज के अंदर पूरा परिवर्तन होगा, शुरू होगा। मैंने ऐसा नहीं कि काम करने के बाद, मैंने उनको बोला जैसे तीन चार सिंह बैठे हैं और उनको मुंह उनका खोल के वो बोलता हूँ कि नहीं तुम्हारा मुंह में बदबू आ रही है, तुम्हारे पास ताकत नहीं है फिर भी ऐसा क्यों करते हैं, तो आप परमिट कीजिए इसको अभी भी मैं ठीक कर सकते हैं, ये रिवर्स हो सकता है, मैं काम करने के बाद नहीं पहले बोलता हूँ कि सिर्फ दो दिन के बाद ये पेशेंट आपके आईसीयू में वो चक्कर लगाना शुरू करेगा, दो से तीन दिन के बीच में, जो एक शब्द नहीं बोल सकता था। मैंने बोला कि क्या हो रहा है, सांस फूलती है ऐसा शब्द नहीं बोल सकते थे, वो सिर्फ सांस शब्द बोल पाया, एक रोटी का निवाला अगर चबाना है तो नहीं चबा सकते थे, हृदय की इतनी निर्बलता थी कोई पॉसिबिलिटी नहीं थी। तब उन्होंने बोला था, मैंने बोल दिया कि नहीं हमारी रसौषधि में इतनी ताकत है कि इसमें जान दे सकते हैं, पूरी जान इसके अंदर हम भर देंगे और वो ताकतवर होगा उनका हृदय, फिर से अंदर से वो प्रोटीन बनना शुरू हो जाएगा, धीरे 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 करके वो ताकत बढ़ेगी और पांचवें दिन से लेकर सातवें दिन के बीच में आप इसको डिस्चार्ज करेंगे, उसके बाद में वो घर पे जाके शांति से रह सकेंगे, ऐसा हो सकता है। उनका प्रोग्रेस इस था कि तीन से सात दिन का समय, इतनी खराब कंडीशन थी उसका। एंटी प्रो बीएनपी में एक एक डेट के वाइज मेरे पास रिकॉर्ड में है सब, 27 सितंबर को शुरू हुआ 16,000 था, 30 सितंबर को 9,598 हो चुका, सिर्फ 16,000 से 9,400, उसके बाद में 3 अक्टूबर को 6,500, 5 अक्टूबर को 5,400, 9 अक्टूबर को 4,800 और उसके बाद 14 अक्टूबर को 3,400 हो गया, 3 दिसंबर को 2,500 के आसपास, जैसे जैसे बहुत नॉर्मलसी के तरफ जा रहे थे, मैंने जो प्रेडिक्शन किया था उसके हिसाब से करीबन तीसरे दिन पेशेंट जो है अपने आप उठ सकते थे, एडेलिडिमा 4+ थी, सिर्फ 1+ सर्वांग, पूरा सर्वांग शोथ था वो पूरा निकल चुका था, नॉर्मल सी आ गई थी, यूरिन आउटपुट बहुत बढ़ गया था, हृदय के पेरिकार्डियम में जो इफ्यूजन था वो भी कम हो गया था, और इसकी वजह से उनको जो सांस फूलना और दूसरे जो सिम्टम्स के ग्रेड 5 ब्रेथलेसनेस थी, जो ग्रेड 5 थी वो नॉर्मल होके 2+ के ऊपर आ गई थी, ऐसी कंडीशन थी। ये छठे दिन में डिस्चार्ज होके अपने घर पे जा चुके थे। ये ताकत आयुर्वेद रखता है, जिनको 7 दिन की आयु थी मैक्सिमम वो छठे दिन नॉर्मल होके आईसीयू से डिस्चार्ज होके घर पे जाता है, उसके बाद में धीरे धीरे करके करीबन 18वें दिन में, सिर्फ 18 दिन में 300 कदम चल सकते थे, 300 कदम, ये कोई छोटी बात नहीं है। इसमें सबसे बड़ा जो रोल है मेरे हिसाब से, ये नागार्जुना रस करके हमारी एक औषधि आती है, वो 1000 टाइम प्रोसेस्ड अभ्रक भस्म है, अर्जुन की भावना होती है, वो भी गोली दी थी मैंने, और उसके साथ में अकेली अभ्रक भस्म, क्योंकि वो बहुत डोज उन्होंने मना किया था, इसलिए
सहस्त्र पुटी अभ्रक भस्म का और ज्यादा डोज, क्योंकि फाइनल था कि उनको कुछ भी नहीं होने वाला है। तो करीबन जो डोज हम सहस्त्र पुटी अभ्रक का करीब 30 से 40 मिलीग्राम से ज्यादा बढ़ाते नहीं है, तो एक एक डोज में मैंने 150-150, 200-200 मिलीग्राम तक भी मैं चला गया। और एक एक दिन में करीबन 0.25 ग्राम जितना अभ्रक भस्म मैंने दे दिया था पहले दिन में, क्योंकि कोई चांस ही नहीं था। और पेशेंट ने बोला कि सर जो भी करना है हम एक्सेप्ट करेंगे। डॉक्टर लोगों ने बोल दिया था कि आप जो करना है कर सकते हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं है, कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो इतना ज्यादा सहस्त्र फूटी अभ्रक भस्म का मैंने डोज दे दिया, उसके बाद में इतनी जैसे ताकत आ गई कि वो सिर्फ तीसरे डोज से रिवर्स होना शुरू हो गया था। और उसके बाद में धीरे धीरे करके वो सातवें छठे दिन तो आईसीयू से डिस्चार्ज हो गए थे। ये हमारे भस्मों की, हमारे रसौ हृदय की इतनी ताकत है। यहाँ पे मैं एक बोलना चाहता हूँ कि हमारे शास्त्रों में सबलिंगुअल, जैसे अभी है नाइट्रोकॉन्टिन ग्रुप की जो दवाई आती है वो जीभ के नीचे रखने का अभी परंपरा है, यहाँ का एरा है, मॉडर्न एरा है। इसका रेफरेंस आयुर्वेद के ग्रंथों में है। वो जब मेरा लेक्चर शुरू होगा तो रस शास्त्र की महानताएं जो है उसके बाद में इसका रेफरेंस में बोलूंगा। तो जीभ के नीचे दवाई रखने का रेफरेंस आयुर्वेद के ग्रंथों में है। ये जो कंजक्टिव कार्डियक फेल्योर का एक दूसरा मैंने एग्जांपल दिया है। उसके बाद में अभी कोविड का एरा चल रहा है तो उसका एक मैं एग्जांपल देता हूँ। पोस्ट कोविड स्टेटस था, 84 ईयर की महिला थी, आध्यात्मिक क्षेत्र में बहुत आगे नाम है गुजरात में, मैं अभी नाम नहीं ले रहा हूँ। करीबन मेरी जो विजिट हुई थी वो 8 अक्टूबर 2020, तब उनकी रिक्वायरमेंट थी 24 आवर ऑक्सीजन, 22 से लेके 24 लीटर पर डे की रिक्वायरमेंट थी, सॉरी 22 से लेके 24 लीटर की रिक्वायरमेंट ऑक्सीजन की थी। और 8 अक्टूबर को मेरी विजिट हुई थी विथ ऑक्सीजन, SpO2 रहता था 94, विदाउट ऑक्सीजन 88-90 के आसपास रहता था, ब्रेथलेसनेस 4+ थी, सूखी खांसी थी। और करीबन 18 दिन से ये कंडीशन चल रही थी कि ऑक्सीजन का सपोर्ट मस्ट था, विदाउट ऑक्सीजन ही कैन नॉट टॉलरेट। वो इतनी ज्यादा तकलीफ, ब्रेथलेसनेस बढ़ जाती थी कि वो बहुत दिक्कतें आती थी और इमरजेंसी डेवलप हो जाती थी। तो 18 दिन से ऑक्सीजन था, करीबन 8 अक्टूबर से लेके 22 अक्टूबर तक हमारी दवाई चली। 22 अक्टूबर हर रोज के करीबन हर 3 दिन में 3-3 4-4 घंटे का ऑक्सीजन वो कम होता गया। और 28 अक्टूबर को विदाउट ऑक्सीजन पूरा नॉर्मल लाइफ वो जी रहे थे। SpO2 ऐसे ही 97-98 रहता था, विदाउट ऑक्सीजन भी 97-98 के आसपास पहुंच गया था। इसमें बहुत सारा इम्प्रूवमेंट आयुर्वेदिक औषधियों ने जो दिया, मेरे हिसाब से कस्तूरी जो है, फुफ्फुस बल्य और रद बल्य इतना बढ़िया औषध है। इसका जो एक औषध रस हमारा जो है रस औषधि बृहत कस्तूरी भैरव रस, उसका मैंने उपयोग किया था। उसके साथ में सहस्त्र पुटी अभ्रक भस्म थी, मौक्तिक चंद्रकला, उनको सब इतनी ज्यादा मेडिसिन वगैरह खिलाई गई थी तो उसकी वजह से स्टोमेटाइटिस 3+ to 4+ था। तो इसलिए दूसरी ज्यादा त्रिकटु और चतुष्षष्टी पिप्पली वगैरह औषधियां हम नहीं दे सकते थे। तो इतना मुखपाक था तो हमने मौक्तिक चंद्रकला और मुक्ता पिष्टी का भी उपयोग किया था, साथ में गुड़ूची सत्व भी दिया था, क्योंकि सबसे पहले उनको जितना था मुखपाक हो नॉर्मल होगा तभी हम आगे कुछ दवाई दे पाएंगे। तो सिर्फ 3 से 4 दिन के बीच में मुखपाक को हमने कंट्रोल कर लिया था और बहुत अच्छा हो गया था। उसके बाद में हमने कुछ उष्ण तीक्ष्ण औषधियों का भी प्रयोग शुरू किया था, काष्ठ औषधि का, लेकिन उसमें सबसे बड़ी बात थी सहस्त्र पुटी अभ्रक भस्म, बृहत कस्तूरी भैरव रस है और उसके साथ में समीर पंडक भी हम दे रहे थे। एक दूसरी बात करता हूँ, 8 मंथ
की प्रेगनेंसी चल रही थी एक महिला की, नाम भूमिका बेन है, एज करीबन 28 ईयर है, आठवें महीने की प्रेगनेंसी थी और कोविड पॉजिटिव आ गया और डॉक्टर लोगों ने बोल दिया था कि हम ये दवाई देंगे तो फेविपिराविर है, कॉन्ट्राइंडिकेटेड सब है, कोई भी दवाई नहीं दे सकते थे, सिर्फ पैरासिटामोल देते थे और सिर्फ वेटेन वॉच था, कुछ एंटीबायोटिक दे सकते थे। लेकिन जब भी हमारे पास आया डॉक्टर के पास मीटिंग करने के बाद, क्योंकि हमारे पास गर्भ संस्कार के लिए आ रहे थे, मातानुमासिक परिचर्या हर महीने उनकी चलती थी और श्रेष्ठ संतान प्राप्ति हेतु हमारा जो सुप्रजाम करके जो प्रकल्प है उनमें उनका फॉलोअप चल रहा था, श्रेष्ठ संतान प्राप्ति हेतु जो हमारा प्रकल्प है उनके तहत चिकित्सा चलती थी, लेकिन अचानक से कोविड पॉजिटिव आ गया। तो हमने पूर्ण विश्वास रख के ऐसा बोल दिया कि एक भी एलोपैथी मेडिसिन नहीं देनी है, एक भी नहीं, कोई पैरासिटामोल भी नहीं देनी है। प्रेगनेंसी आठवें महीने की है, बहुत अच्छा अभी हो रहा है, डेवलपमेंट भी बच्चे का अच्छा था, कोई भी मेडिसिन दी, कोई भी मान लो साइड इफेक्ट हो गई तो बहुत दिक्कतें आ सकती है, इसलिए 100% आयुर्वेदिक औषधि लीजिए। और हमारा जो आयुर्वेदिक का प्रोटोकॉल था उनको दे दिया, प्रेगनेंसी के रिलेटेड था वो, उनके हिसाब से परहेज स्ट्रिक्टली करवा दी गई, कोई भी ऐसा पिष्ट वाली आइटम या दही वगैरह, कोई भी जूसी सम नहीं देते थे, सब स्टॉप करवा दिया था, कोई भी कफ बढ़ाने वाली एक भी चीज ऐसी नहीं थी जो अभी कोविड प्लान में मैंने देखा है, बहुत सारे कोविड पेशेंट को मैंने देखा था, तो मैंने तो फोटो भी मंगवा लिए थे। हॉस्पिटल में दाखिल है तो वो थाली आती थी लंच या डिनर की, तो उसमें तो ऐसा था चीज और ब्रेड और सब दिखता था, एक साइड में वो पाइनएप्पल का जूस क्या भी वो रखा हुआ है, दही की कटोरी भरी हुई है, यहाँ से तो पैसे पेशेंट कैसे रिकवर होगा, इतना कफ इतना दोष आप बढ़ा रहे हो, उसके बाद में तो पेशेंट का खराब होना ही होना है, उसके बाद में इतने साइड इफेक्ट वाली सब दवाई जाएगी। एक भी हमने उनको एलोपैथी दवाई नहीं दी, आठवें महीने की प्रेगनेंसी थी और पूरे दसवें दिन में पूरे सिम्टम्स से रिलीव हो चुके थे, 100% ग्रहणग्न क्षमता चली गई थी, रसग्न क्षमता भी 80% तक चली गई थी और वो कंडीशन करीबन तीसरे या चौथे दिन में वो ग्रहणग्न क्षमता और रसग्न क्षमता भी वापिस आ गई थी, टेस्ट पूरा आने लगा था, बुखार दो दिन के बाद आया ही नहीं, सूखी खांसी जो हो रही थी और पेट के ऊपर दबाव हो रहा था, तो एलादी वटी करके आती है, काष्ठ औषधि है, उनको हमने बार बार करीबन 12 गोली हर एक एक घंटे में उनको चूसने के लिए देते थे, ये सब करके मैनेज किया, उसमें भी हमने रस औषधि उपयोग की थी, त्रिभुवन कीर्ति प्रेगनेंसी में भी मैंने दी है, लेकिन अधिरति 65 मिलीग्राम दिन में 4 बार और उसके साथ में लक्ष्मी विलास रस 100% दे सकते हैं, सुवर्ण लक्ष्मी विलास रस 125 मिलीग्राम यानी एक रति दिन में 3-3 बार देते थे, सुवर्ण वसंत मालती भी देते थे, बीच में जरूरत रही तो 4 दिन के लिए खांसी बहुत बड़ी हुई तो उस टाइम पे श्वास का चिंतामणि भी अधिरति की मात्रा में हमने दी। ये पूरा मतलब रसौषधि प्रेगनेंसी के दौरान हमने यूज किया, एक भी एलोपैथी की दवाई नहीं देने दी थी और पूरा 10 दिन के अंदर नॉर्मल सी लाके हमने दिया था, पेशेंट अभी नॉर्मल सी चल रही है। और ये जो बात है मैं बोल रहा हूँ हमारे हॉस्पिटल के रिकॉर्ड में मैं लेके बैठा हूँ, 13 अप्रैल 2021 का है कि 12 अप्रैल को उनको कोविड पॉजिटिव था और अभी 9वां महीना चल रहा है, अभी उनका 9वां महीना जब होता है तब हमारे यहाँ जात कर्म संस्कार का काउंसलिंग होता है, कुछ दिन पहले उनका जात कर्म काउंसलिंग, वेलकम सेरेमनी ऑफ बेबी तो कैसे करना है शास्त्रों के हिसाब से, वेदों के हिसाब से, वो भी हमने काउंसलिंग किया है और अभी नॉर्मल है, सोनोग्राफी में भी नॉर्मल है, कोई भी दिक्कत नहीं आई है, डेवलपमेंट बहुत अच्छा था। एक डायबिटिक पेशेंट की मैं बात करता हूं, टाइप 1 डायबिटीज, कोई नहीं बोल सकता टाइप 1 डायबिटीज में इंसुलिन छूट सकता है, मेरे पास प्रूफ है। 14 साल का एक बच्चा है, टाइप 1 डायबिटीज डायग्नोसिस हुआ था, करीबन सुबह में 20 यूनिट और रात को 12 यूनिट इंसुलिन चल रहा था, मेरे पास जब आए 2019 के जुलाई महीने में 22 तारीख को आए थे
HbA1c 13.4 था, 13.4। इसका मतलब शुगर, एवरेज शुगर जो होता है पिछले 90 दिनों का, वो 400 था। मतलब 32 यूनिट इंसुलिन देने के बावजूद वो 13.4 HbA1 था, ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन इतना रहता था। दूसरी एक बात, टी पेप्टाइड जिसको बोलते हैं 0.56 था। 22 जुलाई को उसी दिन जब मेरे यहाँ आए थे उसी दिन टी पेप्टाइड, क्योंकि वो एक गुजरात के बहुत फेमस डायबिटोलॉजिस्ट है, उनके यहाँ फॉलोअप चलता था, तो वो वहीं से विजिट कंप्लीट होके मेरा नाम सुना था तो मेरे पास आए थे। 0.56 सी पेप्टाइड, इसका मतलब ये होता है कि 1.5 से नीचे गया हुआ सी पेप्टाइड। इसका मतलब ये हो कि अल्फा और बीटा सेल्स में करीबन इतना गिरावट हो चुकी है, उसको जब वो अल्फा और बीटा सेल उसका जब आयु से खत्म होता है तब ब्रेक होता है, तो उसमें से जो निकलता एक प्रोटीन है, ये प्रोटीन है, उससे ये निर्धारण किया जाता है कि आपका बॉडी इंसुलिन कितना पैदा कर सकता है। वो ऐसा कहा जाता है कि सी पेप्टाइड लेवल जो लेवल होता है वो इरिवर्सिबल है। मतलब वो पेंक्रियाज में से इंसुलिन पैदा करने वाले जो सेल्स है वो इतने कम हो चुके हैं कि इसमें इंसुलिन पैदा होने की कोई संभावना नहीं। इसका प्रूफ था ये 0.56। और फिर हमने ट्रीटमेंट शुरू की, करीबन पहले ही दिन, दिन का 4 यूनिट 32 में से पहले ही दिन से इंसुलिन हमने कम करवा दिया था। उसके बाद में फास्टिंग और पोस्ट पेरिडियल शुरू हो रहा था। रिकॉर्ड हमारे पास है 5 सितंबर 2019, करीबन 45 डेज के बाद HbA1c है वो 13.4 से गिर के 9.6 हो गया। एवरेज शुगर 400 से जो था वो 157 हो गया, और सी पेप्टाइड 141 के ऊपर आ गया। 0.45 था वो, करीबन डेढ़ नॉर्मल गिना जाता है तो 1.41 आ गया सिर्फ 45 डेज पे। इसका मतलब ये हुआ पेंक्रियास में से रीजनरेशन शुरू हो चुका था, तभी वो ब्रेक होता था और उसके हिसाब से सी पेप्टाइड लेवल है वो बढ़ रहा था। इसकी निशानी ये थी कि 0.5 में से 1.4 तक पहुंच चुका था। उसके बाद में 20 सितंबर 2019, इसका मतलब ये हुआ 22 जुलाई से हम गिनते हैं तो 60 डेज का रिकॉर्ड हुआ। 60 डेज में सी पेप्टाइड 1.59 हो चुका था, मतलब एकदम नॉर्मल अबव 1.5। एवरेज शुगर HbA1c था वो 6.6, इसका मतलब ये हुआ 156। उसके बाद में मिरेकल हो चुका था, इंसुलिन हमने जो पहले दिन था 20 यूनिट और 12 यूनिट उसमें से कम करके 4 स्टेप में, जब भी ये नॉर्मल 1.59 आ गया उसी दिन हमने डिसीजन ले लिया डिसकंटिन्यू इंसुलिन। करीबन 60 डेज में एवरी 7 या 10 डेज में हम 4-4, 2-2 यूनिट कम करते रहते थे। करीबन 30 दिन के बाद शाम का ये इंसुलिन हमने बंद कर दिया था, और आफ्टर 60 डेज सी पेप्टाइड नॉर्मल आने के बाद हमने पूरा इंसुलिन बंद करवा दिया। उसके बाद में 120 दिन के बाद, मतलब जब से इंसुलिन छुड़वाया उसके बाद दूसरे 60 डेज चले गए, टोटल ट्रीटमेंट के हमारे हो गए 120 डेज, 4 महीने का काल। 4 महीने में HbA1c आ गया 4.8 और 93 एवरेज शुगर, 93, जो 400 था वो 93 हो गया था, HbA1c 13.4 था वो 4.8 था, और पिछले 2 महीने में सिर्फ और सिर्फ अकेली आयुर्वेदिक की रस औषधियां और कष्ट औषधियां, एक भी इंसुलिन नहीं, एक भी एलोपैथी की कोई भी दवाई नहीं, और सी पेप्टाइड लेवल वॉल ड्रास्टिकली गेन हाई अप टू 3.8। इसका मतलब ये हुआ कि इतना सारा अल्फा और बीटा सेल्स वहां से पेंक्रियाज में से बन रहा था,
3.8 ऐसे बहुत कम देखने को मिलता है, 3.8 तक वो चला गया था सी पेप्टाइड का लेवल। इसका मतलब ये हुआ कि नॉर्मल सी से कहीं आगे जा चुका था इसमें मेरे हिसाब से। प्रमेह गज केसरी रस इज द चॉइस ऑफ ड्रग, प्रमेह गज केसरी रस ऐसे जब होते हैं आईडीडीएम के पेशेंट है। दूसरा एक है स्वर्ण बंग है, स्वर्ण राज मंगेशकर, इसमें कंपलसरी इसका उपयोग करना ही करना चाहिए। शिलाजीत का भी उपयोग कर सकते हैं, अकेली बंग भस्म यूज कर सकते हैं, त्रिभंग भस्म नाग बंग और यशद भस्म है इसको भी काष्ठौषधि योग के साथ मिला के हम यूज कर सकते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से स्वर्णराज मंगेशकर है वो अल्फा और बीटा सेल्स को रीजनरेट करने में सबसे बढ़िया कारगर है, ऐसा मेरा मानना है। इसीलिए वो रीजनरेट होते हैं सेल्स और उसमें से इंसुलिन बनना शुरू होता है। ये बहुत बड़ी राज की बात है। और मेरे ढेरों सारे ऐसे करीबन मेरी 25 साल की प्रैक्टिस की लाइफ में 800 पेशेंट को मैंने एलोपैथी की डायबिटीज की दवाई छुड़वाई है। करीबन 150 एडल्ट ऐसे होंगे जिनको इंसुलिन चल रहा था वो हमने छुड़वा दिया है। एक भी इंसुलिन का डोज दिए बिना उनका नॉर्मल की रखते थे। 600-800 तक भी मैंने देखा है, 800 शुगर वाले ऐसे 16.9 HbA1c थे उनके ऊपर भी मैंने साहस करके कुछ डिसीजन लिए थे। और एक लेडी पेशेंट का, उसका एग्जांपल अभी डिटेल मेरे पास नहीं है लेकिन मुझे याद है करीबन 400 से 500 के आसपास रह रहा था और जोग्रेन डिसीज, रूमेटॉइड आर्थराइटिस, क्रॉनिक हेपेटाइटिस और स्टीरोइड देने की वजह से, रूमेटिज्म था, ऑटोइम्यून डिसीज था, तो उसके वजह से कुछ साइड इफेक्ट के फॉर्म में डायबिटीज इंड्यूस हो गया था। इतनी करीबन दवाई थी, 22 टाइप्स ऑफ मेडिसिन वो पेशेंट ले रहे थे, कल्पना बेन करके नाम था। एक दिन मेरा दिमाग जब वो आए तब इतना सब वो पीड़ा बोल रहे थे तो मेरा दिमाग घूम गया था। मैंने बोल दिया ये वहां पे विंडो है, कहा करके फेंक दो, सब भी एक भी एलोपैथी दवाई नहीं देनी, सब इसको रिवर्स कर देंगे। सिर्फ 15 दिन में शुगर इनका 88 हो गया था, कोई रिमोटिज्म का प्रॉब्लम नहीं, जोग्रेन सब पैरामीटर एक कड़ाके से धड़ल्ले से सिर्फ 15 दिन में नॉर्मल हो गए। सब एक दूसरे की चेन की साइड इफेक्ट की वजह से जो हो रहा था, डायबिटीज इंड्यूस हो गया था, 480 शुगर नीचे नहीं जा रहा था, 80-90 होने लगा क्योंकि स्टीरॉइड बंद करवा दी, गा करवा दिया था सब। ऐसे भी मैंने पेशेंट देखे हैं। दूसरा एक पेशेंट का मैं बात करता हूं, करीबन 49 ईयर की एज की एक महिला की बात करता हूं। ये गर्भ संस्कार मेरा सबसे चहेता विषय है। करीबन 3500 कपल्स को हम हमारी ट्रीटमेंट के थ्रू उनके ड्रीम्ड चाइल्ड को अचीव करने में, अपने स्वप्न के गर्भ संस्कारी शिशु को जन्म करवाने में हम निमित्त बने हैं। ईश्वर की कृपा से, भगवान धन्वंतरी की कृपा से ये हो चुका है कि 3500 कपल अपने अपने के बच्चे को प्राप्त हो चुके हैं। यहाँ थोड़ा सा डाइवर्जन हो रहा है लेकिन मैं इतना गारंटी के साथ बोलता हूँ कि हस्बैंड और वाइफ की दोनों की त्वचा जो होती है ना, उनसे करीबन 100% मोर फेयरनेस, 100% ये गारंटी देता हूँ मैं कि हमारा पांचवे महीने से लेके छठे महीने का हमारी जो औषधियां जो है वो आप लीजिए, फेयरनेस बच्चे को, हर एक गोरा बच्चा किसको नहीं चाहिए, तो इतनी ताकत रखती है। उसमें एक रसौषधि होती है इसलिए आज का विषय है, बाकी बहुत सारी काष्ठौषधि है लेकिन गोदंती भस्म और गुड़ीची सत्व में भी उसका एक रोल है। ये सबसे पहले ये मैं बोलना चाहता हूं। तो बच्चे का, गर्भस्थ बच्चे का रंग इम्प्रूव करने के लिए, वो वर्ण प्रसादन अच्छा हो जाए उसके लिए गोदंती और गुड़ूची सत्व बहुत अच्छे काम करते हैं। दूसरी भी काष्ठौषधि है, पूरा फोटो मेरे पास फोटो रहते हैं कि हाँ ये माता पिता के स्किन का कलर टोन भाजक पित्त इतना था और इसमें इतना हुआ, इतना गोरापन ये बच्चे में देखने को मिलता है, बहुत अच्छा। मतलब वो कोई भी उसमें बिना दाग के एकदम अच्छी स्किन टोन कॉम्प्लेक्शन जो अच्छा होना चाहिए वो भी आता है।
मैं जो बात कर रहा था 49 ईयर की एक महिला है, उनके हस्बैंड की उम्र थी 51 ईयर, सेकेंडरी ओवेरियन फेल्योर का केस है। सेकेंडरी ओवेरियन फेल्योर मतलब 84 FSH फॉलिकल स्टिम्युलेटिंग हार्मोन 84 तक था, उनका AMH लेवल 0.01 था, 0.01। और 19 बार मेरे पास सब जेरोक्स है, 19 बार IUI कर चुके थे, 6 टाइम IVF, मतलब 18 गर्भ लेबोरेटरी में रह चुके थे, ऐसे 6 IVF साइकिल में 18 बार के गर्भ ट्रांसफर हो चुके थे, 19 बार IUI हो चुके थे, 8 ऐसे गायनेकोलॉजिस्ट थे और उसमें 3 सुपर स्पेशलिस्ट जो IVF के थे, वो 5+3 5 नॉर्मल गायनेकोलॉजिस्ट और 3 IVF वाले सुपर स्पेशलिस्ट, ऐसे मिलके 8 डॉक्टर्स की 4 बड़ी बड़ी फाइलें थी। वो पूरा इतना डेटा है 24 ईयर की मैरिज लाइफ थी, महिला की उम्र 49 थी। ऐसी कंडीशन में हमने ट्रीटमेंट किया, ओवेरियन सेकेंडरी ओवेरियन फेल्योर का केस, वो भी मेरे लाइफ में गर्भ संस्कार में। इसलिए डॉक्टर ज्योति जी ने भी बोला था और डॉक्टर गोपी कृष्णा ने भी बोला था कि नहीं, आपका जो सबसे बढ़िया और अच्छे जो केसेस है और बिना झिझक के, कोई भी छुपाए बिना सब कुछ प्रेजेंट करना है, तो मैं दिल खोल के आज सब बोल रहा हूँ, मैं सब दिल खोल के जो भी मेरे पास है, मेरे ज्ञान के अनुभव में 25 साल के, मेरे अस्तित्व में, मेरे ज्ञान की परिधि में, मेरे अनुभव की परिधि में है, वो पूरा सब आज मैं बोलने वाला हूँ। FSH 84 वो कोई छोटी बात नहीं होती है, AMH 0.01 अंडे की कोई क्षमता ही नहीं है, 1.5 से नीचे जाता है ना तो IVF का मतलब फेलियर फिक्स हो जाता है कि चलो IVF इसमें फेल होगा, अगर इस अंडे में से IVF करेंगे 1.5 FSH है, ये AMH है, तो इसका 0.01 था, 0.01 कितना कम मतलब। तो उनको हमने दवाई शुरू की, 8 महीने का काल गुजरने के बाद धीरे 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 इम्प्रूवमेंट हो रहा था। 57 एक बार जब 6 महीने में FSH आया तब हमें ऐसा लगा कि नहीं, ये पॉजिटिव है, रिवर्स हो रहा है, क्योंकि वही बात है जैसे सी पेप्टाइड, जैसे एंटी प्रो BNP की मैंने बात की, ऐसे इसकी भी मैं बात करता हूँ, AMH को रिवर्स करना मुश्किल है, FSH सेकेंडरी ओवेरियन फेल्योर में रिवर्स करना जस्ट नियर इम्पॉसिबल। वो FSH हमारे पास रिकॉर्ड है 9 हो चुका था, 9वें महीने में FSH 84 से लेके गिर के 9 तक आ चुका था, मतलब ये पिट्यूटरी के ग्लैंड का स्राव है FSH, वो ओवरी को 84 मैसेंजर सैनिक भेजता था कि नहीं आप ओव्यूलेशन करो, अंडा बनाओ। 84 सैनिक जाते थे फिर भी कोई असर नहीं आ रहा था, उसके बजाय सिर्फ 9 सैनिक हुए गए, उसके बाद भी उनका AMH 1.3 हो चुका था, इसकी वजह से ये FSH डाउन हो गया था, मतलब AMH टेंड्स टू नॉर्मल, ये नॉर्मल हो रहा था, इसकी वजह से बहुत बड़ी संभावना हो चुकी थी कि अब प्रेगनेंसी रह सकती है। करीबन मेल पेशेंट को 51 की एज में और महिला को उनकी सॉरी मेल पेशेंट थे 52 ईयर के हो चुके थे और महिला जो है वो 50 ईयर की हो चुकी थी, उनको बच्चे का जन्म हो चुका है और वो बच्चा अभी आज करीबन 6 साल का हो चुका है। 26 साल के लग्न जीवन के बाद जब बच्चा होता है तो उनकी खुशी क्या है, इतने सारे पेशेंट वो भेजते हैं कि जो मतलब ऐसा है कि नहीं ये ऐसा मतलब उनका शब्दों में ऐसा दम रहता है कि भगवान के दूसरे स्वरूप है, इनके पास जाओ कुछ भी करो, पूरा साइंस, जैसे रामदेव बाबा बोलता है मैं भी बोलता हूँ कि जैसे वो पेशेंट के शब्द थे, शब्द बोलना क्योंकि लीगलिटी में आ जाता है, तो शब्द में
सब समझ जाइए, वही शब्द वो पेशेंट बोलता है कि इसमें कुछ भी साइंस में ताकत नहीं है, आयुर्वेद में सब ताकत है। बराबर, वो क्योंकि उनको एक बच्चा, एक स्त्री जब होती है उनको मातृत्व धारण करना जिनकी की उससे बड़ी कोई भी खुशी नहीं हो सकती, कोई भी खुशी नहीं हो सकती, वो उनको मिल चुका था और वो भी 50 साल की उम्र, जब कुछ भी चांस नहीं था, कुछ भी चांस नहीं था तब वो मिल चुका था। इसमें मेरे हिसाब से जो मैं समझता हूं, नष्ट पुष्पांतक रस बहुत बढ़िया रोल है, बहुत बढ़िया रोल। एक दूसरा है चंद्रांशुरस, चंद्रांशुरस है, और तीसरा एक है सौभाग्यवटी। इसका प्रयोग करिए। तो सब वैद्य लोगों से आग्रह करता हूं, अनुरोध करता हूं कि इतना यश के आप भागीदारी होंगे कि आपको पता नहीं चलेगा कि ये इतना अच्छा रिजल्ट आयुर्वेद में हो सकता है। और बसों से किडनी फेल होगी, रस रसायन से, इसको तो, ये सोच को तो डस्टबिन में आज ही डाल दो, ये लेक्चर पूरा होने से पहले ही डाल दो, सब डस्टबिन में डाल दो, कुछ नहीं होता। मेरे पास हर टाइम में मेरी हॉस्पिटल में 6 से 8 लाख की रसौषधि की टेबलेट मौजूद रहती है, करीबन 40 से 50 किलो भस्म मेरे यहाँ रहती है, 2 किलो सुवर्ण भस्म वाली औषधियां, जैसे बृहत्पाद चिंतामणि है, सुवर्ण वसंत मालती है, ये सब 2-2 किलो मेरे पास एवरी टाइम अवेलेबल रहती है। कोविड काल में करीबन 1000 फुटी अभ्रक भस्म हर 5 से 7 दिन में 144 का, बड़ी बड़ी कंपनियों का जो होता है ना, 12 डजन का, 12 का पैकिंग आता है एक बॉक्स में, हर 5 से 7 दिन में मैं यूज कर लेता था। 1000 फुटी वाली अभ्रक भस्म हर 5 दिन में, इतनी 3-3 ग्राम वाला बला पैकिंग, 5-5 ग्राम वाले बड़े पैकिंग थे, ये सब यूज हो जाते थे, इतने पेशेंट मैंने देखे हैं। इसीलिए आंख बंद करके रस शास्त्र पे भरोसा कीजिए, धन्वंतरी भगवान और इसके जनक रस शास्त्र के इस काल में 8वीं सदी में हुए बहुत बड़े रस शास्त्री नागार्जुन जी को याद करके आंख बंद करके पूर्ण श्रद्धा रखिए, 100% यूज कीजिए। मैं कोई भी, मुझे तो 0.0001% की दिक्कत भी नहीं आती है कि इसको करने से, मैं तो ऐसे खुलेआम बोलता हूँ, लीवर फेल्योर लेके आइए, किडनी फेल्योर लेके आइए, कुछ भी लेके आइए, मैं सिर्फ उसमें रसौषधि देके ही ठीक करूंगा, सिर्फ रसौषधि देके ठीक करूंगा। अभी आगे बढ़ते हैं। एक पेशेंट है 3 ईयर के प्रोलोंग जॉन्डिस का, 3 ईयर प्रोलोंग जॉन्डिस, उनका जो डायग्नोसिस हुआ था बिनाइन रिकरेंट इंट्राहिपेटिक कोलेस्टेसिस, ब्रिक सिंड्रोम जिनको बोलते हैं। पहले उनका डायग्नोसिस हुआ था क्रोनिक हिपेटाइटिस, धीरे धीरे करके सब अहमदाबाद और अहमदाबाद के जो बड़े बड़े गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट है, करीबन 4 गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट के बाद इधर इधर घूम के सबकी दवाई 6-6, 8-8, 10-10 महीने तक लेने के बाद वो जो आया था, हमारे पास आए थे, 3 साल से प्रोलोंग जॉन्डिस उनके लिखा हुआ है सब गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट ने। पहले वाले ने लिखा है कि सिंस 10 मंथ प्रोलोंग जॉन्डिस, दूसरे वाले ने इतना लिखा है कि ये है, सबसे लास्ट वाले जो गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट है उनके मेरे पास स्कैन हुए रिपोर्ट है कि इसमें लिखा हुआ है कि सिंस प्रोलोंग 3 ईयर जॉन्डिस है, और ये कंडीशन थी उनका मेरे पास जब आया, ये 2012 की मैं बात कर रहा हूँ, 2012 की, बिलीरुबिन था 18, एसजीपीटी था 146, 30 अक्टूबर 2012 की मैं बात कर रहा हूँ, मेरे यहाँ पेशेंट रजिस्टर्ड हुए, उनके बाद हमने उनकी ट्रीटमेंट शुरू की। मेरे हिसाब से मेरा पूरा कॉन्फिडेंस, मैं पहले दिन सबसे बड़ी बात करता हूँ, करीबन सबसे ज्यादा नया केस जो भी होता है, कॉम्प्लिकेटेड केस होता है, तो उसमें पेशेंट के साथ बहुत सारा इंटरेक्शन करता हूँ, क्योंकि पूरी निराशा होती है, पूरा ब्रेन, इतना उनको पॉजिटिव स्ट्रोक देना होता है कि नहीं आप कुछ भी करो
ये एक ऐसी जगह पे आप आ गए हो, एक ऐसा पागल आदमी के पास आ गए हो कि जिनके पास पूरी एलोपैथी के सिद्धांत को शीर्षासन करने की क्षमता है। बंद कर दो सब, जो भी डॉक्टर ने बोल दिया है यहाँ पे बाहर फेंक के आओ, ये हॉस्पिटल में सिर्फ पॉजिटिविटी चलती है क्योंकि भगवान धन्वंतरी की पूरी कृपा है। यहाँ सब कुछ रिवर्स हो जाता है, सब कुछ रिवर्स हो जाता है। मैं आंख बंद करके करता हूँ, मैं बंद करता हूँ तो वही तो करवाते हैं। इसलिए हम जो करते हैं वो हमको निकाल दो, जब वो करेंगे ईश्वर करेंगे और वो आपको प्रेरित करेंगे, तो वो जब आपके दिमाग में आएगा कि मुझे ये उपयोग करना है, मुझे ये उपयोग करना है, तो उसके बाद में कुछ भी नेगेटिव नहीं होता है। इसकी मैं बात करूं, 30 अक्टूबर 2012 में हमने ट्रीटमेंट शुरू की और सिर्फ 23 डेज के बाद 23 नवंबर में 3.24 बिलिरुबिन हो चुका था। 18 था वो 3.24 हो चुका था और एचजीपीटी है वो 77। 3 साल का, लोग बोलते हैं कि आयुर्वेद में इमरजेंसी नहीं है, कान खोल के ये बाजा बजा के बोलता हूं। 3 साल का पुराना जॉन्डिस, 4 सुपर स्पेशलिस्ट गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट कुछ भी नहीं कर पाए थे, सिर्फ 23 डेज में 3.25 बिलिरुबिन हो चुका था। उसके बाद में टोटल 135 डेज के बाद 1.68 था और एचटीपीटी 48 था। वो डेट थी 15 मार्च 2013। मतलब यह हुआ कि क्रॉनिक हेपेटाइटिस इतना पुराना, उसके बाद में भी ये हो सकता है, ये कंडीशन बहुत अच्छी तरह से हम टैकल कर सकते। एक एक सिस्टम का मैंने पेशेंट लेने की कोशिश की है और ऐसे कंडीशन में क्रॉनिक हेपेटाइटिस का कोई भी प्रकार है, जैसे इस कंडीशन में मैं जो सोच रखता हूँ उसमें नवायस लो ही चॉइस ऑफ ड्रग, दूसरा एक है ताप्यादि लो, दूसरी एक है प्रवाल पंचामृत, कोई भी यकृत, हमारे सॉरी उदर रोग जो है 8 प्रकार के, यकृत दाल्युदर है, स्प्लेनोमेगाली, हेपेटोमेगाली, एसआईटीस, प्रोलोंग जॉन्डिस, इस सब कंडीशन में प्रवाल पंचामृत का आंख बंद करके उपयोग कीजिए। पूरे एसआईटीस के लेवल को भी कम कर सकता है, इतनी ताकत रखता है वो नवायस लो। उसके साथ में आरोग्य वर्धिनी रस भी थी और सुवर्ण मक्षिक भस्म, बहुत अच्छा पित्त बनाने में और दूषित पित्त को नॉर्मलाइज करने में इतना बढ़िया रोल है सुवर्ण मक्षिक भस्म का, इसका इसके तोल में कोई भी नहीं आ सकता। काष्ठ औषधि भी शायद नहीं और रस औषधि दूसरी भी नहीं, इसलिए आंख बंद करके इसका उपयोग आप कर सकते हैं। बहुत अच्छा रिजल्ट मैंने ढेरों सारे पेशेंट में लेके रखा हुआ है। अभी आगे एक दूसरे पेशेंट में चलते हैं। 31 ईयर का एक मेल पेशेंट की मैं बात करता हूँ। अगेन मेरे पास ज्यादा थोड़ी सी गर्भ संस्कार इनफर्टिलिटी, मेल इनफर्टिलिटी, फीमेल इनफर्टिलिटी की बात तो आ ही जाएगी क्योंकि वो मेरा रस का विषय है, मेरे आत्मिक आनंद का विषय है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को जो तकलीफ है वो दूर करके उनको बच्चा मिले, ऐसा मैं कर सकता हूँ। ये 15 साल पुराने केस की बात है, 15 साल पुराना, मेरी 25 साल की मेरी प्रैक्टिस की करियर है उसमें 15 साल पहले की है। ये उदाहरण है पुई शुक्र का, पुई शुक्र वेरी हाई पस इन सीमेन, वेरी हाई पस इन सीमेन मेरे पास जब आया था 5 अक्टूबर 2006 42 मिलियन काउंट थे, करीबन 7 साल की मैरिज लाइफ थी, 30% मोटिलिटी थी और 45-50 पक्सेल्स सीमेन में थे उसके रिपोर्ट में। हमने ट्रीटमेंट शुरू की क्योंकि वो आए थे, अच्छा नहीं हो रहा था और डॉक्टर लोगों ने तब क्राइटेरिया अलग था कि थोड़ा सा साइड ट्रैक हो रहा है, लेकिन मैं यहाँ एक कमेंट मेरी खुद की कर लू कि एलोपैथी के जो अका लोग हैं, स्टैंडर्ड्स जो डिसाइड करने वाले पॉलिसी मेकर जिनको हम बोलते हैं, वो आए दिन अपने क्राइटेरिया बदलते रहते हैं। तब क्राइटेरिया जो था ना वो लिखा हुआ है इसमें जेरोक्स में कि 60 मिलियन टू
300 मिलियन। वे आज लिखते हैं बीच का एक कालखंड ऐसा आया था कि 20 मिलियन टू 60 मिलियन, अभी वो बोलते हैं कि सिर्फ 15 मिलियन। अरे इतने केमिकल, प्रिजर्वेटिव, पेस्टिसाइड्स और आपकी सब जहरीली एंटीबायोटिक और दूसरी सब दवाइयों का जहर इतना साइड इफेक्ट कर रहा है कि पुरुष और स्त्री की प्रजनन क्षमता वो अपने हाथ धो बैठे हैं, जैसे अपनी प्रजनन क्षमता से इतनी खराब हो रही है। इसका कारण यही सब केमिकल कंपाउंड्स है, सब केमिकल मॉलिक्यूल्स है मेरे हिसाब से। तो उस टाइम पे 60 मिलियन से लेके 300 मिलियन काउंट नॉर्मल गिने जाते थे, जो आज 15 मिलियन नॉर्मल गिने जाते हैं। ऐसे ही कोलेस्ट्रॉल में था। मैं थोड़ा सा साइड हट के एक कमेंट कर लेता हूँ। कोलेस्ट्रॉल करीबन 2008 या 9 के आसपास इसके क्राइटेरिया बदल दिए गए। इसमें क्या है, पहले 250 तक नॉर्मल गिना जाता था कोलेस्ट्रॉल को, तब 220 वाले, 240 वाले अपने आप को नॉर्मल मानते थे कि हाँ मैं पेशेंट नहीं। उसके बाद में मैं ऐसा बोलता हूँ, माफिया शब्द का उपयोग नहीं करूंगा, ऐसे बहुत बड़ी बिजनेस करने वाले, बहुत बड़ा बिजनेस करने वाले फार्मास्यूटिकल कंपनियों के मालिक की मीटिंग होती है, वो बोलते हैं कि ये दूसरे सब सेगमेंट में तो हमारा 1 लाख करोड़ का बिजनेस आ रहा है, इसमें से 50,000 करोड़ का बिजनेस आ रहा है, इसमें से तो 2 लाख करोड़ का बिजनेस आ रहा है। ये जो ब्लड थिनर वाली जो औषधियां है, खून को पतला करने वाली, ये अभी हमें कोई मुनाफा नहीं दे रही है, इसका कोई बजट, इसका कोई उपाय करो। तो ये सब पूरी सिंडिकेट बनी हुई थी, पहले से स्पॉन्सर कर दिया जाता है कि ऐसे रिपोर्ट्स इंड्यूस करवाओ, ऐसे रिपोर्ट इंड्यूस करवाओ, ऐसे ऐसे पैसे करके रिसर्च के क्राइटेरिया डेवलप करो कि जो 250 कोलेस्ट्रॉल है उनको 200 तक करवा दो। ऐसे रिपोर्ट जनरेट करवाओ कि 200 है, अगर उससे ज्यादा हो गया तो आपको हार्ट अटैक की संभावना बढ़ जाती है। लोगों के दिमाग में ऐसा ही नहीं, भय पैदा करो, अभी नहीं 220 हो गया, 240 हो गया तो भय पैदा करो कि कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया आपका, दवाई शुरू कर दो। तो उसके बाद 2009 से पहले 1800 करोड़ की ब्लड थिनर, ये स्टेटिन और दूसरे ग्रुप की इकोस्प्रीन वगैरह जो भी इसमें आती है, प्लेटलेट को कम करने वाली, इसको जो भी अलग अलग ग्रुप की जो दवाई है स्टेटिन वगैरह ग्रुप की, उसका टर्नओवर 1800 करोड़ था, आज 72,000 करोड़ का हो चुका है। 72,000, 1800 करोड़ कहां, 2000 करोड़ भी नहीं, 72,000 करोड़ का हो चुका है। सब आंख बंद कर अंधी दौड़ करने लगे हैं। 30 साल का युवान हो, 40 साल का प्रौढ़ हो, 60 साल का बुड्ढा हो, सबको बस मुझे मेरा खून पतला करना है, घी बंद करना, गाय के घी को दुश्मन समझता है, कुछ भी नहीं खा रहा है और सिर्फ कोलेस्ट्रॉल को कम करने की सोच रहा है। इसकी वजह से वात दोष बढ़ता है मेरे हिसाब से, कैल्सिफाइड प्लाक बढ़ता है, एथेरोस्क्लेरोसिस जल्दी से आता है, छोटी सी उम्र में आता है, वही जो भी मिडल ईयर में हार्ट अटैक की कारण बनने वाला है। और बहुत बड़ा रिसर्च प्रकृति प्रकृति वापस लाएगी कि हाँ आपकी सोच गलत है, इनको बंद कीजिए, इसको कोलेस्ट्रॉल को नॉर्मल करिए। तो वो जो है, क्योंकि बिजनेस मैन तो है, उनको तो बिजनेस करना। हम हमारी मूल बात के ऊपर आते हैं। कोई शुक्र की बात कर रहे थे, मेरे पास जब आया 5 अक्टूबर 2006, क्राइटेरिया की बात से या थोड़ा सा हाई ट्रैक हो गया, 42 मिलियन था, पस्सेल्स 45 to 50 थे। हमारी ट्रीटमेंट शुरू होने के बाद 19 दिन के बाद हमने फिर से रिपोर्ट करवाया 4 अक्टूबर को, तो 78 मिलियन हुए थे, 42 में से 78। मोर्टिलिटी 30 से कम होकर 20 हो गई, क्योंकि पस्सेल्स बढ़ चुके थे। तो पस्सेल्स बढ़ चुके थे, 50-60 हो गए, 50 से 60, जो पहले थे वो 45 से 50 थे, उसके बजाय 50 से 60 हो गए थे। तो हमारा फोकस यहाँ पे क्या था, मैंने पूछ शुक्र बोला ये केस की शुरू करने से पहले, तो तब तक मेरी जो गलती थी वो क्या थी कि मैंने काउंट को बढ़ाने वाली जो मेडिसिन थी उसी के ऊपर मेरी ट्रीटमेंट का 90% फोकस कर दिया था।
तो उसकी वजह से काउंट तो थोड़े बहुत बढ़ गए, लेकिन मोटिलिटी भी दब गई थी। इतने काउंट ज्यादा नहीं बढ़े थे, लेकिन पस्टल्स कम नहीं हो रहे थे। तो उसके बाद में मैंने यू टर्न लिया 19 दिन के बाद, और जो नया प्रिस्क्रिप्शन दिया वो मैं बाद में बोलूंगा। तो उसके बाद में ट्रीटमेंट शुरू की, और 2 महीने के बाद में जो टोटल रिजल्ट आया, 2 महीने के टोटल ट्रीटमेंट के बाद 16 दिसंबर 2006 काउंट थे 134 मिलियन। इस जमाने में देखने को भी नहीं मिलते कभी 134 मिलियन। मेरे पास रिकॉर्ड है। मोर्टिलिटी 50% हो चुकी थी और पस्टल डाउन होके 8 से 10 हो गए। 50 से 60 थे वो 8 से 10 हो चुके। मतलब शुक्र में कोई था, संक्रमण था, इसके वजह से काउंट दब रहे थे, मोर्टिलिटी दब रही थी, शुक्राणुओं की मृत्यु हो रही थी, ये इसमें प्रूव हो रहा था। तो मतलब ये हुआ कि पहले जो पस्टल्स थे उनके ऊपर फोकस करना है। ये आयुर्वेद का अंशांश कल्पना हमारी हो सकती है इसमें, कि इसमें कैसे इसको हम ट्रीट करना है। तो हमारा जो ट्रीटमेंट का प्रोटोकॉल शुरू में था वो मेरे हिसाब से ऐसा है कि वो गलत था। हम जो यूज करते हैं अश्वगंधा, कौचा, सब दूसरी सब औषधियां वगैरह देते थे, और उसके बाद में मैंने जो यू टर्न लिया था, पूरा यू टर्न बदल दिया। उसमें सबसे ज्यादा था शुक्र मातृकावटी, पूरी शुक्र अधिकार में बहुत बढ़िया रिजल्ट देती है। जब भी मेरे पास आते हैं उसमें से 4 या 6 से बढ़ते हैं तो मेरे अवश्य इसको मैं यूज करता हूँ। उसके अंदर पारद, गंधक, लोह और दूसरी सब औषधियां है, इतना बढ़िया रिजल्ट आता है। उसमें ताम्र, ताम्र भी बहुत बढ़िया है, कोई शुक्र में यूज करके ताम्र भस्म, उसके साथ में यशद भस्म है, ताम्र भस्म, यशद भस्म, और दूसरा है कि स्वर्णराज मंगेश्वर, इसका एक पाठ है। स्वर्णराज मंगेश्वर एक अलग है, वो क्षार रहित में उपयोग करता हूँ, और उसमें से बनाए हुए एक पाठ है वो बृहत मंगेश्वर रस आता है, वो गोली के एक एक रति की गोली आती है, तो बृहत मंगेश्वर रस भी इसमें यूज कर सकते हैं। तो इसमें मकर ध्वज का रोल हो सकता है, लेकिन पुष्प धनवा और उसके बजाय वो सब काउंट को बहुत अच्छी तरह से बढ़ा सकता है, लेकिन इसमें पुई शुक्र था तो पुई को कम करो, उत्पत्ति में कमी नहीं थी, शुक्राणुओं की उत्पत्ति में कमी नहीं थी, लेकिन संक्रमण की वजह से वो मृत्यु हो रही थी उसकी, और उसकी वजह से प्रेगनेंसी नहीं रही थी, और करीबन 2 महीने में ये इम्प्रूवमेंट हो गया। उसके बाद में हमने प्रेगनेंसी का गर्भाधान संस्कार वगैरह शुरू करवा दिया, जैसे ही अच्छे रिपोर्ट आए तो करीबन नेक्स्ट 31 डेज में फर्स्ट ही ट्राई में प्रेगनेंसी पॉजिटिव का रिपोर्ट उनकी वाइफ का आ गया था। तो यहाँ पे पुई शुक्र की एक बात मैंने कर दी है। उसके बाद में एक फिर से 54 ईयर के लेडी की मैं बात करता हूँ, ब्लड कैंसर की बात है, ब्लड कैंसर क्रॉनिक माइलोइड ल्यूकेमिया, वो भी मेरे करीबन लाइफ के जो हजारों केस है उसमें से टॉप 10 में जो मैं रखता हूँ ऐसे केस है, उसमें ये केस है, क्योंकि ब्लड कैंसर 100% मैं बोलता हूँ 100% एक भी उनकी आयुर्वेदिक की दवाई जो मतलब एलोपैथी की दवाई मेरे पास आने के बाद वो एक भी नहीं दी थी, और आज वो आयुर्वेदिक दवाई बंद करने के बाद, ये मेरे पास जो रिकॉर्ड है मेरे पास थे 11 जून 2018 की बात हूँ, पहली बार मेरे पास विजिट में आए थे, और उसके बाद में जो ट्रीटमेंट शुरू हो गई थी करीबन 4.5 महीने तक ही उन्होंने ट्रीटमेंट ली है, उसके बाद में ली ही नहीं है, सिर्फ एक बार बहुत सारा कहने के बाद 1 साल के बाद आए थे, वो भी 15 दिन की दवाई ली, और आज तक करीबन 3.5 साल होने को आए हैं, 3 साल करीबन होने को आए हैं, 2.5 साल से सब दवाई बंद है, 2.5 साल से नो एलोपैथी नो आयुर्वेद, पेशेंट संपूर्ण तरीके से स्वस्थ है ब्लड कैंसर का। कितने रिपोर्ट है मैं आपको ड्रास्टिकली इसमें जो इम्प्रूवमेंट हुआ उसकी बात करना चाहता हूँ। मेरे पास जब आए उनके पहले के रिपोर्ट थे 16 जनवरी 2018 192,000 WBC थे, 192,000 192,000 WBC जो 10,000 होता है नॉर्मल, वो 1,00,000
92,000 थे। उसके बाद में जून महीने में मेरे पास जून महीने में आए थे, तब उनके रिपोर्ट थे 1 जून को था 2,83,43,000। और दूसरे ही दिन जब 2 जून को जब करवाया था, 2 जून को था 3,14,000। करीबन ऐसे 42 रिपोर्ट है, 42 रिपोर्ट जनवरी 2000 से लेके जून 2018 तक के 42 रिपोर्ट है। उसमें एक भी रिपोर्ट 1,92,000 से नीचे नहीं था, मतलब पूरी एलोपैथी की ट्रीटमेंट फेल थी। पूरी 6 महीने तक चली थी, उसमें कुछ भी रिपोर्ट में इम्प्रूवमेंट नहीं था। उसके बाद में हमारे यहाँ आए, उनकी बोन मैरो की बायोप्सी जो थी उसमें क्रॉनिक माइलो प्रोलीफेरेटिव न्यूप्लाज्म मॉर्फोलॉजिकली ऐसा वहां पे लिखा हुआ था, मतलब बोन मैरो में कंफर्मेशन हुआ था बायोप्सी में, और ये सब रिपोर्ट वगैरह तो इंडिकेट कर रहे थे। और हमारी ट्रीटमेंट जब शुरू हुई उसके पहले 3,14,000 के WBC थे। 11 जून को हमने ट्रीटमेंट शुरू की, उसके सिर्फ 7 दिन 11 जून की ट्रीटमेंट थी, और उसके बाद में 18 जून का हमारा रिपोर्ट 3,14,000 WBC 91,000 हो चुके, 55% रिडक्शन, 55% रिडक्शन हो चुका था सिर्फ 7 दिन। सब पेशेंट के रिलेटिव अचंभे में हो गए थे, क्या हो रहा है, इतने सड़े बड़े सब हिमेटो ऑन्कोलॉजिस्ट माथा खुजा रहे थे जब रिपोर्ट दिखाई। तब नाम नहीं लेना चाहता है, मेरे पास नाम भी है क्योंकि मेरे सामने ही जेरोक्स पड़ी है, उनके सब बहुत सारे प्रिस्क्रिप्शन के रिकॉर्ड भी मेरे पास पड़े हुए हैं, और अपोलो और सब वो उसमें फॉलोअप चल रहा था। वो सिर खुजा रहे थे कि हम क्या घास खिला रहे थे, 5 महीने से ट्राई कर रहे थे, कुछ भी सुधार नहीं था। और एक आयुर्वेद का सुपर स्पेशलिस्ट बोलता है, ट्रीटमेंट करता है 7 दिन में 91,000 हो जाता है, 55% रिडक्शन। उसके बाद में ट्रीटमेंट हमारी हो गई, पेशेंट बहुत पॉजिटिव हो गए थे, सब रिलेटिव 3-3, 4-4 लोग आते थे और बोलते थे कि ये डॉक्टर साहब कैसे दिखते हैं, दर्शन करने जाना है कैसे, मतलब उनको चमत्कार लग रहा था कि ये कैसे हो गया, क्योंकि प्रोग्नोसिस उन्होंने बोल दिया था कि बहुत खराब है, इसके लाइफ स्पान वो भी बोल दिया था कि इसमें ज्यादा रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है हमारी दवाई, तो इसके हिसाब से लाइफ स्पान इतना ज्यादा नहीं रहेगा। करीबन 18 जुलाई, इसका मतलब ये हुआ 18 जुलाई का कि 37 डेज बीत चुके थे, 37 डेज हमारी दवाई की थे, सिर्फ 37 डेज, 1 महीना और 7 दिन 13,900, 3,14,000 से सिर्फ 13,900 हो चुके थे। उसके बाद 72 डेज के बाद करीबन 2.5 महीने के आसपास का समय हुआ था, मेरी जिंदगी का सबसे ज्यादा करोड़पति बनने की खुशी थी। 17 अगस्त 2018 का दिन था, 8,300 थे, WBC 10,000 से नीचे आ गए, सिर्फ 72 डेज 97% रिडक्शन, 97%, ये चमत्कार से कुछ भी कम नहीं था, सिर्फ आयुर्वेद का चमत्कार, सिर्फ आयुर्वेद का। और मेरे पास सब रिकॉर्ड है। बहुत बड़ी बात एक मैं बोलना चाहता हूं कि उनका जो रिस्पॉन्स आया साह सरने में है, जो गुजरात के लोग हैं शायद जो पता है कि उसमें एक साह जो है वो हिमेटो ऑन्कोलॉजी बहुत फेमस है, तो उनका मेरे साथ फोन के ऊपर भी बातचीत हुई थी। इट्स वेरी वंडर, ये पॉसिबल ही नहीं है, जैसे ये 8,300 कैसे हो सकते हैं, 3 लाख के ऊपर WBC हो चुके थे वो 8,300। दूसरी एक बात, 4.5 महीने की हमारी ट्रीटमेंट के बाद, 4.5 या 5 महीने के आसपास का वो था, वो मैं बात करना चाहता हूं कि मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि ये कम क्यों हुआ, मतलब हमारी दवाई बंद करने के बाद भी करीबन 4-5 रिपोर्ट है, हर 6-8-10 महीने में एक बार पेशेंट करके वो दे जाते हैं,
ढाई महीने से, ढाई साल से कोई भी हमारी दवाई भी नहीं चल रही है, कुछ भी नहीं साहब, नहीं खाना है ये काढ़ा वगैरह पाउडर बहुत कड़वा देते, नहीं खाना है, हम अच्छे हो गए बस, ऊपर वाले की मर्जी हो गई, आप भगवान बन गए, मेरा कुछ भी नहीं करना है, दवाई नहीं खानी है आपको, कुछ भी बोलता है कि ऐसा नहीं हो सकता है, लेकिन नहीं खानी है, मर जाऊंगी ऐसा करके बोलते थे। मुझे उन्होंने आत्मविश्वास दिया कि डिसकंटिन्यू करने में कितना अच्छा हो सकता है। उनका जींस का रेशियो बदल चुका था, इरिवर्सिबल है, BCR-ABL रेशियो इसको बोलते हैं, BCR-ABL रेशियो उनका जींस का रेशियो है जो ब्लड कैंसर में देखने को मिलता है। ये एक क्राइटेरिया है कि कितनी खराबी है जींस में, और दो प्रकार के जींस का फ्यूजन हो जाता है उसकी वजह से बोन मैरो में जो खराबी आती है, और उसकी वजह से बहुत सारे WBC का प्रोडक्शन शुरू हो जाता है, वो इरिवर्सिबल है। जींस के रेशियो को रिवर्स करना नामुमकिन है। मेरे पास रिकॉर्ड है, उसका ग्राफ है, वो जो लेबोरेटरी वाले ने डाउन ट्रेंड करके दिखाया है कि ड्रास्टिकली वो डाउन हो चुका है, ड्रास्टिकली डाउन हो चुका है, 115 से 0.2, करीबन 2 के अंदर है, तो इसको नॉर्मल गिना जाता है, 1.5 से 2 के आसपास ये जो रेशियो होता है वो खराब होके इतना खराब हो चुका था, इतनी जींस में विकृति हो चुकी थी कि उसका रेशियो 115 हो चुका था, 115। वो डाउन होने के बाद 0.2 आ चुका था, एकदम नॉर्मल। इसका मतलब ये हुआ आयुर्वेद दवाई डिसकंटिन्यू कर दो। मुझे तब पता चला कि आयुर्वेदिक दवाई से पेशेंट, इसको हम दावे के साथ ठोक सकते हैं कि ब्लड कैंसर क्योर हुआ है, क्योर हुआ है। एक भी एलोपैथी की दवाई नहीं दी, जींस में बदलाव आया इसकी वजह से। मतलब एलोपैथी का इतना तो एहसान है कि ये हमको आयुर्वेद को सिद्ध करने में बहुत अच्छा, लेबोरेटरी के और दूसरे जो इमेजिंग के, सीटी स्कैन के, स्क्रीनिंग के, जब दूसरे जो पैरामीटर है वो साबित करके देते हैं कि नहीं, आयुर्वेदिक दवाई इतनी अच्छी काम कर सकती है। तो पूरा जींस ब्लड कैंसर के केस में नॉर्मल हो सकता है, और 2.5 साल से पेशेंट नॉर्मल लाइफ जी रहे, पूरी स्किन काली काली जैसे हो चुकी थी, एकदम नॉर्मल जो ग्लो आ चुका है, नॉर्मल स्किन है, इतना बढ़िया रिजल्ट मैंने लाइफ में ब्लड कैंसर के किसी और दूसरे भी कैंसर के केसेस में, ये नहीं है, टॉप प्रायोरिटी वाला था, इसलिए मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की है। अभी आगे बढ़ते हैं। एक किडनी फेल्योर की पेशेंट की बात करते हैं। मैं बोल रहा हूं कि किडनी फेल्योर से रस औषधि का क्या काम, लोग झिझकते हैं किडनी फेल में हम देंगे तो क्या हो जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा। इतना साहस, इतना जोखिम मैंने लिया इस केस में। बसंत भाई करके है, अहमदाबाद के जीवराज पार्क एरिया में रहते हैं, 7 नवंबर 2019 को मेरे यहाँ आए थे, 65 ईयर की एज थी, और CKD के पेशेंट थे, क्रोनिक किडनी डिसीज के, COPD की हिस्ट्री भी थी, पास्ट हिस्ट्री, डायबिटीज था, हाइपरटेंशन था, और नेफ्रोटिक सिंड्रोम का भी डायग्नोसिस होके रखा हुआ था। जब मेरे पास उपस्थित हुए तब पेरिकार्डियल इफ्यूजन का भी स्टेटस था, SITs भी था, SITs में करीबन 3.5 से 4 लीटर पानी पेट में भरा हुआ था। उनका क्रिएटिनिन 9.94, मान लो ऐसे अमूमन 10 के आसपास, 9.94, यूरिया था 340। 7 नवंबर 2019 की मैं बात कर रहा हूँ, उसी दिन रिपोर्ट करवा के मेरे यहाँ आए थे। दूसरे जो पेशेंट डायलिसिस करवाने के लिए, जो फिस्टुला लगवानी होती है उसके लिए वो लाइन में बैठे थे, वहां से मेरे एक यंगर पेशेंट थे 27 ईयर के, कि नहीं आप मत कीजिए, मैं डायलिसिस करवा रहा हूँ, लेकिन मेरे को डायलिसिस करने के बाद पता चला है ऐसे वैद्य राजेश चक्कर है निसर्ग आयुर्वेद करके, सैटेलाइट एरिया में अहमदाबाद में है, आप वहां पे चले जाओ, डायलिसिस मत करवाओ। उनके बहुत सारे पेशेंट का उनके साथ मेरी ट्रीटमेंट चल रही है, लेकिन मैं तो डायलिसिस करने के बाद उनके पास गया था, ऐसा उन्होंने बोल दिया।
तो आप पहले ही चले जाइए, फिशुला मत लगवाइए और मेरे पास आए ओपिनियन लेने के लिए, साहब इसमें क्या करना है, फिस्टुला लगवाए डायलिसिस शुरू करवा दे, क्योंकि 10 क्रिएटिनिन हो चुका था, पूरे शरीर में जो सूजन थी वो करीबन 4+ थी, कट्टी उल्टियां भी होती थी, जैसे अग्नि बांधे तो इतना ज्यादा था कि रोटी नहीं खा सकते थे करीबन 1.5-2 महीने से, इतनी खराबी हो चुकी थी, और नोजिया और उतना तकलीफ थी क्योंकि टॉक्सिसिटी खून में इतनी एसिड टॉक्सिसिटी बढ़ चुकी थी कि 10 के आसपास क्रिएटिनिन था। मैंने जोखिम लिया कि मैंने करीबन 8 के ऊपर कभी जोखिम नहीं लिया था कि 2019 के पहले, तो मैं बोल देता था कि नहीं आप डायलिसिस के लिए को करके आगे बढ़िए। पहली बार पता नहीं धन्वंतरी के भगवान के आशीर्वाद या कोई ब्लेसिंग हो गया, कोई चमत्कार हुआ, मेरे मुंह से निकल गया कि नहीं इसको नहीं करना है, मत करिए आप, और एकदम से जैसे साहस हो गया, इसको अति साहस भी बोल सकते हैं या कुछ भी है, लेकिन ईश्वर की मेरे पास कृपा रहती है, तो मैंने बोल दिया कि डायलिसिस के लिए नहीं जाना है, जोखिम ले लो, सिर्फ 7 दिन मुझे दीजिए, सिर्फ 7 दिन, अगर इसमें बढ़ जाता है, और अगर दूसरा एक क्राइटेरिया है, अभी आपका 9.94 है, वो 11 के ऊपर पहुंच गया, तो 2 दिन के बाद भी अगर पहुंच गया है तो भी आप मुझे पूछे बिना डायलिसिस के लिए जा सकते हैं। ट्रीटमेंट शुरू की, और ट्रीटमेंट शुरू करने के बाद जैसे हमारे जो रिपोर्ट आए 11 नवंबर, 7 नवंबर में हमने ट्रीटमेंट की शुरू की, और 11 नवंबर में 7.7 था, 9.94 वाला 7.7 था, उसके पहले 7 तारीख से पहले की मैं 4 दिन के रिकॉर्ड है मेरे पास, 2 तारीख का था 5.56, 5 तारीख 6.4, 6 तारीख को 9.25, 7 तारीख को 9.94, मतलब कंटिन्यूअस 5.56 से लेके 9.94 तक, सिर्फ 2 तारीख से 7 के बीच में इतना 5 बढ़ चुका था क्रिएटिनिन, और उसमें ये डिसीजन लेना कि डायलिसिस नहीं करवाना है, बहुत बड़ा रिस्की काम था, वो फिर भी मैंने ले लिया। यूरिन आउटपुट सिर्फ 300 ml था, करीबन जो 1000 से 1200 आसपास, 1300 के आसपास, 1500 के आसपास रहता है यूरिन आउटपुट, सिर्फ 300 ml था। यूरिन प्रोटीन वॉज 3 प्लस, नेफ्रोटिक सिंड्रोम का डायग्नोसिस था। माइक्रो अल्बुमिन था 1731, जो 30 होना चाहिए, 30 होना चाहिए वो नॉर्मल है, 1730 हो चुका था, इतनी गंभीर परिस्थिति, इसको ARF बोला जाता है, क्रॉनिक तो था लेकिन अचानक से ARF में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि 5 दिन में 5 से 10 के ऊपर क्रिएटिनिन हो गया था, सिर्फ 5 दिन में, तो एक्टिव रिनल फेल्योर, एक्यूट रिनल फेल्योर जिसको बोलते हैं, वो हो चुका था, फिर भी मैंने जोखिम लिया और ईश्वर की कृपा हुई, सिर्फ 4 दिन में 7.7 हुआ, यूरिन आउटपुट वंडर। ज्योति जी और डॉक्टर गोपी कृष्णा जी आप सुन रहे हैं, और ये ड्रास्टिकली है कि सुन लीजिए कि ये यूरिन आउटपुट सिर्फ दूसरे दिन 1.5-2 दिन हुए थे 300 ml से 1400 ml हो चुका था, 1400 ml मेरे पास रिकॉर्ड है, 1400 ml यूरिन आउटपुट उनकी बैग में जो आया था, उनका फोटो भी उन्होंने भेजा था हमें कि हाँ सर इतना है, 2 बार निकालना 3 बार निकालना पड़ा, ऐसे करके 2 दिन में यूरिन आउटपुट 300 से 1400 हो सकता है, ये मेरी लाइफ में पहली बार था, 23 साल की प्रैक्टिस के बाद में हुआ था कि इतना वंडर है, इतना जोखिम लेते हैं तो क्या हो सकता है, सिक्के के दूसरे पहलू का मुझे अंदाज नहीं था, वो अंदाज मुझे पता चला। उसके बाद में करीबन 18 नवंबर, इसको हम डेज बोले तो करीबन 7 से लेके 18 यानी कि 11 दिन हुए, 11 दिन में 4.88 10 में से 4.88 हो चुका था। उसके बाद में 6 दिसंबर को 3.76, उसके बाद में 28 जनवरी को, जिनको हम ऐसा बोल सकते हैं 80 डेज, हमारी ट्रीटमेंट का 80 डेज हो चुका था,
और 3.49 क्रिएटिनिन हो चुका था। बहुत बड़ी चीज है, इसमें काष्ठौषधि तो यूज करता हूं, लेकिन आज का हमारा जो विषय है इमरजेंसी में रसौषधि, तो उसको न्याय देते हुए पहले मैं रसौषधि की बात करूंगा कि ऐसी कंडीशन में कौन हिम्मत करेगा भस्म देने की, रस रसायन देने की। 10 क्रिएटिनिन है, मैंने जो भस्म दी है उनका मेरे पास रिकॉर्ड है, अगर किसी को प्रूफ भी चाहिए तो मैं इनका फोटो निकाल के भी उनको दिखा सकता हूँ। मेरे यहाँ हॉस्पिटल में जो केस हिस्ट्री रहती है वो पहले दिन का जो रिकॉर्ड है वो लिखा हुआ है, मंडूर भस्म भी दिया, स्वर्ण भंग भी दिया है और स्वर्ण मार्गशीर भस्म भी दिया है। 10 क्रिएटिनिन में मैंने इतना जोखिम लिया है, 10 क्रिएटिनिन में। जो लोग बोलते हैं ना कि भस्म की वजह से किडनी फेल होती है, उनको बोलता हूँ तुम्हारे सब साइंस को शीर्षासन करवाओ, इतनी आयुर्वेद में ताकत है। मैं तो निमित्त हूँ, लेकिन आयुर्वेद में इतना पावर है कि पूरे तुम्हारे, तुम ब्रह्मांड के पिता थोड़े हो कि तुम डिसाइड करोगे, कि तुम बोलते हो कि ऐसा नहीं हो, प्रोग्नोसिस वो सब है तुम्हारा है आयुर्वेद के ग्रंथों के हिसाब से। मैं तो नहीं मानता, कुछ भी नहीं मानता। 1,000 करोड़ का रिसर्च करके आओ, 100 साइंटिस्ट पूरे 50 साल की उम्र लगा दे, जो भी जितना भी रिसर्च करके ले आए, मैं एक सेकंड भी नहीं रखूंगा, डस्टबिन में डाल दूंगा। अगर मेरे चरण जी, मेरे सुश्रुत जी, मेरे नागार्जुन जी, मेरे वाग्भट जी अगर ये बोलते हैं कि नहीं ये हो सकता है, तो तुम शायद साइंटिस्ट की ओपिनियन है वो डस्टबिन में। मेरे लिए ये है साष्टांग दंडवत प्रणाम करके इनको मैं बोलता हूँ कि नहीं मैं ये करूंगा। मेरे हिसाब से काष्ठौषधि की मैं बात कर लेता हूँ, तृण पंचमूल क्वार्ट इज द चॉइस ऑफ ड्रग, वेरी हाई डोज में हम देते हैं ऐसी कंडीशन में, और प्योर बनाया हुआ। ये भैषजी कल्पना की बात होती है, रस और भैषजी एक साथ जुड़े हुए हैं, ये वक्षा जो पूरे जौ होते हैं उसको पंचांग को जब जला के उसको जो उस भस्म बना के उसमें से जो क्षार निकाला जाता है, मार्केट में एक बात में बोल दूं कि जो जो यवक क्षार जो मिलता है वो डुप्लीकेट ज्यादा रहता है, 80-90% डुप्लीकेट। आप मेहनत करो तब पता चलता है कि 5,000 से 6,000 के बिना इस मेहनत का फल नहीं हो सकता 1 किलो का, ऐसे होलसेल में। पेशेंट के लिए तो उसका चार्ज अलग रहता है, लेकिन होलसेल में भी अगर कोई बनाता है तो 4,000 से 6,000 के आसपास तो इसकी कीमत होनी ही होनी चाहिए 1 किलो की। इतनी मेहनत इसमें होती है, क्योंकि इतनी बार इसको बनाना, भस्म को गालना, उसमें खार निकालना, इतने पानी को जलाना, इतनी मेहनत रहती है, क्योंकि उसके पहले तो जौ को सुखाना, इतने सारे 100-100 किलो जब सूखते हैं ना तो 12 किलो 10 किलो भी नहीं रहते हैं, उसको जब जलाते हैं तो 2 किलो भस्म 3 किलो भस्म भी नहीं निकलती है, उसको जब पानी में घोलते हैं तो क्षार तो कितना आएगा। तो आपने शुरू किया था 100 किलो से, आप आके ठहर गए 0.5 से 1 किलो के बीच में, जब क्षार आपके पास में हाथ में आता है तो इतना रेशियो है। यूरिन आउटपुट 3 दिन में मैंने 1780 करवा दिया था, सुजन 4+ से सिर्फ 1+, सिर्फ 3 दिन ये हो चुकी थी। ये रसौषधि भस्मों का भी प्रताप हो सकता है कि रीजनरेट स्वर्ण मक्षिक भस्म और स्वर्ण बंक उस सेल्फ को रीजनरेट कर सकते हैं, अगर वो गुरु की सत्व के साथ जाते हैं तो। और दूसरी काष्ठौषधि जो है वो टॉक्सिसिटी को बाहर निकाल देती है, और सेल काष्ठौषधि है वो यूरिन आउटपुट बढ़ा देती है, उसकी वजह से वो बढ़ेगा नहीं, और ये जाके तुरंत सेल्स को रीजनरेट करती है। सेल्स रीजनरेट हो, तुरंत जो डेथ हुए हैं उसमें सेल्स में रीजनरेशन होना शुरू हो जाता है ये रसौषधि की वजह से। ये मेरी सोच, मतलब मेरी सोच है कि ऐसा हो सकता है, इसीलिए मैं जोखिम लेता हूँ। अभी आगे बढ़ते हैं, एक 70 ईयर की महिला की बात करता हूँ, कच्छ रीजियन है, नॉर्थ गुजरात का एक पार्ट है, नॉर्थ गुजरात का बा कुंवरबा नाम के उनका नाम था। पोस्ट सीवी स्ट्रोक, ब्रेन स्ट्रोक वो थे पेशेंट, मेरे पास आए थे। उसकी कंडीशन ऐसी थी, करीबन 2.5 महीने हो चुके थे, 2.5 महीने सीवी स्ट्रोक को आए हुए हो चुके थे, और उनका जो मेरे पास प्रेजेंट हुआ होना हुआ तब
मेन दो सिम्टम्स थे कि पूरा बॉडी पैरालाइज था, उसमें इम्प्रूवमेंट हुआ था लेकिन 20 या 25% से ज्यादा नहीं। दूसरी एक बात, संपूर्ण दृष्टि मानते थे, पेशेंट कुछ भी नहीं देख पाता, कुछ भी नहीं, वो सामने अगर कोई आदमी खड़ा है तो वो भी नहीं पहचान पाते थे कि या लाइट है या प्रकाश डार्क है। ऐसी कंडीशन उनको पता चलती, हाँ अंधेरा है और लाइट चालू बंद करते थे तो पता चलता था, ऐसी कंडीशन थी। संपूर्ण स्मृति नाश, संपूर्ण स्मृति नाश 4+, संपूर्ण दृष्टि मानते था 4+, संपूर्ण दृष्टि ये स्मृति नाश था, दृष्टि मान देता था 4+ था। ऐसी कंडीशन में मेरे पास उपस्थित हुए थे और उनका जो ब्रेन MRI वगैरह का था उसमें मल्टीपल एक्यूट एंड सब एक्यूट इन्फ्रैक्ट इन कॉर्टिकल एंड सब कॉर्टिकल ऑफ बायलेटरल फ्रंटो पेरिएटल लोब, नो फ्लो इन वर्टिब्रल आर्टरी, नो फ्लो इन वर्टिब्रल आर्टरी, ऐसी कंडीशन थी। और हमने ट्रीटमेंट शुरू की, ट्रीटमेंट शुरू होने के करीबन 30 सितंबर 2020 की बात है, 30 सितंबर 2020, ढाई महीने पैरालिसिस के अटैक को हो चुके थे और ऐसी कंडीशन में हमारे पास आए थे और ट्रीटमेंट शुरू की तो 15 दिन में 10% इम्प्रूवमेंट था दोनों में, थोड़ी सी मेमोरी वापिस आनी शुरू हुई थी और विजन में भी इम्प्रूवमेंट हुआ था करीबन 10% के आसपास। उसके बाद 17 दिसंबर की मैं बात करता हूँ, 17 दिसंबर यानी कि ढाई महीना हुआ, 30 सितंबर से लेकर 17 दिसंबर 2020 की बात है, ढाई महीने ट्रीटमेंट के हो चुके थे और 60% इम्प्रूवमेंट, पूरा पढ़ सकते थे। ढाई महीने का पोस्ट सीवी स्ट्रोक का दर्द कुछ भी इम्प्रूवमेंट नहीं था, बोल दिया था इनको विजन वापस नहीं आएगा, इनकी मेमोरी वापस नहीं आएगी, जो भी हमने करना था 20-22 दिन तक एडमिट करके, वो ऐसी कंडीशन थी, मतलब वर्स्ट कंडीशन के आगे इसमें इम्प्रूवमेंट का कोई चांस नहीं है। उसके बाद अभी थोड़े दिन पहले, एक आध महीने के पहले आ चुके हैं, 28 अप्रैल को 70% लाभ है। सब बच्चे का नाम, बहुत बड़ा परिवार है उनका, सबका नाम याद है, बचपन की स्मृतियां वापिस हो रही, मेरी चौल ये थी, यहाँ पे ये था, तो पिताजी का दादा का नाम ये था, वहां पे मेरी ये बहनपनी थी, सब पूरा। हम पूछते थे कि ये आपका बचपन को कुछ याद है, इसका कुछ याद है, अभी का नाम है, आपके पड़ोसी कौन लगते थे, आपके ये क्या है, चाचा का नाम क्या था, तो सब वो जवाब दिया था और 70% इम्प्रूवमेंट है, मतलब ढाई महीने में 60% इम्प्रूवमेंट। इसीलिए कोई भी स्ट्रोक का दर्दी आता है करीबन 1 साल के बाद भी आ सकता है, 6 महीने के बाद भी आ सकता है, क्योंकि प्रजा और राजा दोनों कलयुग के प्रभाव से, एलोपैथी की मोह माया जाल से इतने अंधे हैं, इनको पता ही नहीं है। तो शुरू में तो वही पैरालिसिस का अटैक आएगा तो वो एलोपैथी में ही जाएगा, आपके पास बहुत कम आते हैं, चांस बहुत कम मिलता है, तो उसके बाद जब फेल्योर होती है तब आपके पास आते हैं। तो इसमें जो रिजल्ट आया था, 1 साल के बाद भी प्रयत्न करिए, 1.5 साल के बाद भी प्रयत्न छोड़िए मत, मेरा ये कहना, ये रिवर्स किसी भी टाइम संभावना रहती है। तो एक अच्छा फिजिशियन, एक अच्छा वैद्य, एक सच्चा वैद्य ये हो सकता है कि इसको हम प्रयत्न करते रहना है, इसको बोल देना है कि इसमें असाध्य कंडीशन है या फिर है, तो पेशेंट को बोल सकते हैं कि इसमें कोई चांस नहीं है, लेकिन शास्त्रों में लिखा है कि इसमें इसमें ऐसी कंडीशन है तो सुधार आ सकता है, इसलिए आपकी इच्छा है, विलिंगनेस है, खर्चा इतना ज्यादा है ही नहीं, आप तो 18-18 लाख तो डॉक्टर को भोग धरा के आए हैं, हमारे पास तो क्या है, 1 महीने का 2-4 हजार, 6 हजार, 8 हजार, 10 हजार से ज्यादा तो कुछ भी नहीं होता है, इतना खर्च तो आपको पर पड़ेगा, इसमें ज्यादा तो कुछ खर्च होता नहीं है, सुबोड़ पशुओं वाले भी दवाई दे दो, ये दे दो, सब दे दो, तो भी बहुत ज्यादा है, पंचकर्म करवा दो तो 2-4 हजार, 6 हजार दूसरे हो गए,
तो भी वो परवड़ता है, क्योंकि वो जब आते हैं तब तो ढेरों सारे 10-10, 12-6-8-8 लाख का खर्चा करके ही आते हैं। मैं औषधि की बात करूं, पंचामृत लोह गुक्कुलू रजत प्रश्न वाला चॉइस ऑफ ड्रग इसमें मैं मानता हूं, बहुत अच्छा इसको प्रयोग कर सकते हैं, पूरे आत्मविश्वास के साथ प्रयोग इसका कर सकते हैं। इसमें भी समीर पंडक का यूज मैंने किया था, एकांगवी रस का उपयोग किया था, ताकि सब एक्यूट इंफ्रैक्ट भी थे उनके बावजूद भी लो डोज में मैंने एकांगवी रस दिया था, लेकिन साथ में मुक्ता पिष्टी मौक्तिक चंद्रकला भी मैं दे रहा था, क्योंकि उसका भी लाभ लेना था और वो ज्यादा नुकसान न हो, रक्त नलिकाओं का त्रुटन भी न हो, उसके लिए वो भी मैंने देके रखा हुआ था। बृहत्वार चिंतामणि वो भी गोल्ड वाली हमारी जो औषधि है वो दिए थे। इसमें जहां पे भी क्लॉट होते हैं तो उसमें प्रभाकर वटी हमारी, मतलब ब्लड क्लॉट जिसको है, हिमेटोमा जिसको बोल सकते हैं, तो इसमें प्रभाकर वटी का भी बहुत अच्छा रोल हो सकता है, इसलिए वो भी मैंने दिए थे। जवाहर मोहरा करीबन कुछ काल के अंतराल में इधर करके बृहत्वात चिंतामणि और कभी जवाहर मोहरा रस जब भी जरूरत रही तो, क्योंकि उनका इजेक्शन फ्रैक्शन भी बहुत कम था, 30% 28% के आसपास, तो इसकी वजह से वो भी कुछ समय के लिए हमने देखे रखी हुई थी। ये था सेरिब्रोवास्कुलर स्ट्रोक का एक पेशेंट की हिस्ट्री मैंने बताई। उसके बाद एक 10 साल की लड़की है, हसीमोटो थायरोइडाइटिस, ऑटोइम्यून डिसीज है। ऑटोइम्यून डिसीज में ऐसा हो सकता है कि रिजल्ट मिलना बहुत मुश्किल होता है। दूसरा एक है हसीमोटो में बोन एज जो भी पेशेंट की होती बहुत कम रहती, इसकी वजह से हाइट नहीं बढ़ती है और पूरा गले जो थायराइड का जो सिचुएशन जो होता है कंठ के प्रदेश में, वो पूरा जैसे उभार के समान, ग्रंथि के समान वो बाहर दिखता है, सूजन के साथ कोई ग्रंथि बनी हुई है ऐसा दिखता है। हमारे पास जब पेशेंट आया था करीबन 2 साल से वो ट्रीटमेंट ले रहे थे, एंडोक्राइनोलॉजिस्ट गुजरात के बहुत फेमस थे, उनकी ट्रीटमेंट चल रही थी, बहुत सारे रिपोर्ट थे, वो सब ग्रेटर देन 100 TSH थे। सब लेने के बाद भी करीबन 50 माइक्रोग्राम ये एल्ट्रोक्सिन करके जो दवाई आती है थायरोक्सिन की, वो ले रहे थे, उसके बाद भी ग्रेटर देन 100 वाले बहुत सारे ढेरों सारे रिपोर्ट थे। और मेरे पास आने के पांच महीने में 4 किलो वेट बढ़ चुका था, उनके पहले जो बढ़ चुका था वो तो अलग था, पूरा शरीर मेरे पास, दोनों फोटो जो है उसको साथ में रखो, क्योंकि करीबन 12-13 किलो का वजन हमने कम करके दिया था, तो दोनों को मिलाओ तो आप कोई भी समझ नहीं पाएगा, इतना फूला हुआ शरीर था, सूजन थी इतनी, और उसके बाद में इतना नॉर्मल हो चुका था। 34 kg वेट जब पहली बार आए थे तब थे, 10 साल की उम्र थी, ग्रेटर देन TSH, हसीमोटो थायरोइडाइटिस डायग्नोसिस हुआ था, बोन एज उनकी जो थी 10 साल की उम्र थी, लेकिन बोन एज 7 ईयर की, जो होनी चाहिए हाइट वो 7 साल की बच्ची की हाइट थी, मतलब बोन एज इतनी जो 10 साल की होनी चाहिए वो नहीं थी। उसके बाद में और हाइट थी 126 सेंटीमीटर, 25 अगस्त 2020 की मैं बात कर रहा हूं। उसके बाद में ट्रीटमेंट शुरू हो गई, करीबन 1 महीने के बाद 22 सितंबर को हाइट करीबन 0.5 सेंटीमीटर बढ़ी हुई थी, लेकिन वेट 3 किलो कम हो चुका था, जो हर महीने 1 से 1.5 किलो बढ़ रहा था उसके बजाय 3 किलो कम हो गया, सिर्फ 1 महीने में 3 किलो वेट कम हो गया, और जो पूरा फूला हुआ मुंह रहता था वो थोड़ा सा कम हुआ था।
टीएसएस का रिपोर्ट अभी नहीं करवाया था, उसके बाद में 24 अक्टूबर को करीबन 2 महीने के बाद वेट 28 हो चुका था, 34 में से 28 हो चुका था और टीएसएच गोज डाउन टू 85। ग्रेटर देन 100 मतलब 150, 125, 200 कितना टीएसएच था वो पता नहीं है, लेकिन वो कम होके 85 तक गिरा हुआ था। और उसके 1 महीने के बाद में मतलब ट्रीटमेंट का टोटल 3 महीना हुआ, 28 नवंबर वो वेट वही 28 के आसपास था, वेट इस बार बहुत कम नहीं हुआ था, लेकिन टीएसएच 90 डेज के बाद 0.03 हो चुका था, जो पहले ग्रेटर देन 100 था वो 0.03। तो सडन ऑफ एंडोक्राइनोलॉजिस्ट ने 50 वाली जो थायरोक्सिन की जो दवाई थी वो कम करके 25 कर दी, क्योंकि आपका इतना कम हो गया कैसे हो गया, हम तो इतने 2 साल से देख रहे थे और ये कम नहीं हो रहा था, एक भी रिपोर्ट ग्रेटर देन 100 से नीचे नहीं आ रहा था और हर बार वेट बढ़ रहा था। ऑटोइम्यून डिजीज है तो रिजल्ट हर एक पेशेंट को नहीं मिलता है, बहुत सारे पेशेंट को नहीं मिलता है, तो वो 0.03 टीएसएच हो चुका था। और उसके बाद में फॉलोअप चलता रहा, 4 महीने के बाद 27 वेट था, हाइट 130 हो चुकी थी, 126 सेंटीमीटर से सिर्फ 4 महीने में 4 सेंटीमीटर बढ़ चुकी थी। उसके बाद में अभी जो लेटेस्ट करीबन 4 दिन पहले वो लड़की आके गई है, 29 मई को वो आके गई है, अभी भी आके गई, इसलिए मेरे पास रिकॉर्ड तुरंत का है, 137 हाइट हो चुकी है, 126 में से 137, वो बॉर्न एज करीबन 9.5 ईयर के आसपास हो चुकी है। अभी उनकी उम्र जो है वो 10.5 साल की, 10 साल की उम्र में था 7 ईयर बॉर्न एज, 7 ईयर बॉर्न एज थी, और अभी 10.5 साल की उम्र में 9.5 साल की, सिर्फ 1 साल का फासला रह गया है। वो मतलब हाइट बढ़ना किसी वर्ल्ड के साइंटिस्ट के पास ताकत नहीं, किसी वर्ल्ड के साइंटिस्ट के पास, कोई भी एलोपैथी, कोई भी पथीपति, जो भी आना है वो आ जाए, सिर्फ आयुर्वेद के अलावा किसी साइंस के पास ये ताकत नहीं है बॉर्न एज को बढ़ा सके। आप टीएसएच को नॉर्मल कर सकेंगे, वेट को शायद ही कंट्रोल कर पाएंगे, हाइट नहीं बढ़ा पाएंगे। ये ताकत हमारी धात्वाग्नि मानदेय को दूर करने वाली हमारी औषधियां, हमारी रस औषधियां ही सिर्फ कर सकती है। ये वंडर था मेरे लिए, बहुत सारे ऐसे वंडर हर रोज के करीबन 5 से 10 में देखता हूँ, 5 से 10 मेरे लिए बहुत खुशी का आनंद होता है। ऐसे जब रिजल्ट आता है ना तो हर रोज मैं मानता हूँ आज फिर से मैं करोड़पति हो गया, आज फिर से 1 करोड़ मुझे मिल गया, इतना आनंद आता है। बढ़िया सी इतनी नींद आती है गहरी कि योग निद्रा में चला जाता हूँ, ऐसे ही महसूस होता है। करीबन मैं आगे की बात करूं, इसमें मेडिसिन की बात करते हैं, नित्यानंद रस ऐसी कंडीशन है, रिजल्ट इसमें आ सकता है, बहुत अच्छा रिजल्ट इसमें आ सकता है। दूसरा गंडमाला कंडन रस करके एक दवाई आती है, गंडमाला कंडन रस, ऐसे बहुत सारी कंडीशन में, जैसे टीबी की ग्लैंड भी होती है उसमें भी मैं यूज करता हूँ, ऐसी कंडीशन में भी मैं यूज करता हूँ, ये दोनों रस औषधियां बहुत अच्छा काम करती है। उसके साथ में तात्वाग्नि मानदेय को दूर करने के लिए अग्निचुंडी बटी, उसके साथ में हमने पैरेलल चलाई थी, कभी कभी पुनर्नवा मंडूर भी, जब भी ज्यादा सूजन रहती थी तो कुछ समय के लिए देते थे। और करीबन काष्ठौषधि हमारी जो थी वो भी हम देते थे, लेकिन चॉइस ऑफ ड्रग मेरे हिसाब से ऐसी कंडीशन में नित्यानंद रस इससे चॉइस ऑफ ड्रग बहुत बढ़िया है। वैद्यगण से विनती है, साहस करिए, इतना साहस करिए, लिमिट से आगे जाइए और यश की प्राप्ति कीजिए। एक लास्ट में एक केस की मैं बात कर लेता हूँ, उसके बाद में क्वेश्चन आंसर अगर लेना है तो लेंगे। एक विहान ठक्कर, 3 साल का लड़का है विहान ठक्कर, मेरे पास आए थे 2016 में 11 जनवरी को, डायग्नोसिस नेफ्रोटिक सिंड्रोम और आईडीडीएम, लेकिन आईडीडीएम था वो सेकेंडरी है,
इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज स्टीरोइड की वजह से प्रोड्यूस हुआ था, इंड्यूस हुआ था। मैं इसलिए दम ठोक के बोल सकता हूं कि मेरे पास वो एंडोक्राइनोलॉजिस्ट है और दूसरे डायबिटोलॉजी, उन्होंने लिखा था कि जो नेफ्रोलॉजिस्ट है उन्होंने जो स्टीरोइड दी है उनकी वजह से ये प्रोड्यूस हुआ है, ऐसा उनके हस्तलिखित शब्दों में है। इसलिए मैंने वो स्कैन करके रखे हुए हैं कि स्टीरोइड इंड्यूस आईडीडीएम, उसमें भी सिर्फ 20 दिन स्टीरोइड देने के बाद में नेफ्रोटिक सिंड्रोम में 3+ से नीचे कभी भी नहीं आया था, 3+ से नीचे एक भी बार प्रोटीन का रिपोर्ट नहीं आया था। इतनी ज्यादा डोज में 40-40 मिलीग्राम 30 साल के बच्चे को दे रहे थे, उसके बाद भी नेफ्रोटिक सिंड्रोम में प्रोटीन लीक होना बंद नहीं हुआ था। हमारे पास जब आए तो इतनी क्रिटिकल कंडीशन थी, 5 बार इंसुलिन लेते थे, 3 यूनिट 3 यूनिट 2 यूनिट 3 यूनिट, और रात को मिडनाइट को पेशेंट को जगा के 3 साल के बच्चे को जैसे ब्लास्ट कर करते, ऐसे बेटा जाओ तुम्हें इंसुलिन लेना है ऐसे करके, इतनी पीड़ादायक बच्चे की परिस्थिति कितनी होगी। दिन में 5 प्रिक करना है और 5 बार इंसुलिन लेना है, हर बार डिसाइड करना है कि कितना शुगर है, उनके हिसाब से वो इंसुलिन देना होता था। वो बच्चा 3 साल का बच्चा 10 प्रिक अपने बॉडी के ऊपर झेल रहा था, इसी कंडीशन में वो 1.5 महीने से झेल रहा था, वो मेरे पास आए थे। तो जो लोग बोलते हैं ना कि हमारा साइंस बहुत एडवांस, उसको एडवांस बोलेंगे क्या? एडवांस बोलेंगे इसको? नेफ्रोटिक सिंड्रोम को वो नहीं ठीक कर पाए, दूसरी एक बहुत बड़ी आजीवन ना इलाज है ऐसी बीमारी का आपने गिफ्ट दे दिया। हमारे पास जब आए थे उसके करीबन 5 महीने के बाद हमने स्टीरोइड बंद करवाया था, क्योंकि धीरे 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 करके 1.5-2 महीने के अंतराल में यूरिन रिपोर्ट में ये प्रोटीन लीक होना बंद हो रहा था, और करीबन 5 महीने के बाद जब पहली बार नेगेटिव आया यूरिन प्रोटीन नील है, तब उसी दिन हमने स्टीरोइड बंद करवा दी। क्योंकि वो बोल रहे थे कि नहीं, नेफ्रोलॉजिस्ट ने बहुत ऐसा घबरा के रखा हुआ था कि कुछ भी हो सकता है, तो पेशेंट तैयार नहीं थे, तो फिर भी हमने भी बोल दिया कि ठीक है शुरू रखिए। और करीबन 6 जून 2016 में हमारे पास आए थे, 11 जनवरी को, उसके बाद 6 जून को 5 महीने का टाइम था, हमने स्टीरोइड डिसकंटिन्यू करवा दिए, और उसके करीबन 2 महीने के बाद इंसुलिन स्टॉप करवा दिया। इंसुलिन धीरे धीरे करके करीबन 300-350 तक भी रहता था, फिर भी मैं जोखिम लेता था कि नहीं मेरी दवाई जा रही, तो जैसे जैसे इंसुलिन ज्यादा रहता है, यहाँ पे मेरी सोच ये है कि इंसुलिन ज्यादा देते हैं और आप दवाई देते रहते हैं, इंसुलिन कम नहीं करोगे तो रिजल्ट नहीं आएगा, आपको जोखिम उठाना पड़ेगा, आपको जोखिम उठाना पड़ेगा, जोखिम उठाना पड़ेगा कि इंसुलिन को कम करो। तब ब्रेन है वो एक्टिवेट करता है सिस्टम को कि कमी हो रही है, इंसुलिन की कमी हो रही है, पैंक्रियास के ऊपर पूरा प्रेशर आता है कि इंसुलिन को प्रोडक्शन शुरू करो। अगर आपके शरीर में सफिशियंट इंसुलिन है तो ये प्रोसेस नहीं होगा, इसलिए जोखिम उठाओ, एक आध बार यूनिट थोड़ा से कम करवा लो, एक आध बार का इंसुलिन डिसकंटिन्यू करवा दो। 5 बार ले रहे थे तो एक आध बार 4 यूनिट में से 2 यूनिट करवाने में क्या है, 3 यूनिट कर लो हर हफ्ते में, 15 दिन में धीरे धीरे कम करो, क्या हो गया? आपका इंसुलिन लेने के बाद भी वो 500-600 भी तो कभी कभी आ रहा है, तो इसमें क्या बड़ी बात हो गई? आयुर्वेदिक दवाई लेने के बाद भी हो तो, लेकिन ऐसा था कि वो 400 के ऊपर तो नहीं जाता था। और करीबन 7 महीने के बाद में हमने स्टीरोइड और इंसुलिन दोनों स्टॉप करवा दिए थे। ये मेरी लाइफ का वो भी सबसे हसीन और खुशी दिन था कि 3 साल के बच्चे को हर रोज के 10 सुई चुभने की पीड़ा से मैंने मुक्ति दिलवाई है, और वो मुक्ति दिलाने वाला बहुत बड़ा शास्त्र आयुर्वेद शास्त्र था, और उसमें जो रसौषधियां थी उसका मैं अगर उल्लेख करूं, वही से थोड़ा सा रिपीट हो रहा है, व्रत बंगेश्वर रस, उसमें स्वर्णराज बंगेश्वर,
बंग भस्म यशद भस्म शुद्ध शिला जतु, ये सब हमने काष्ठ औषधि के साथ में उपयोग किए थे, ये स्थिति में बात की है। और एक लास्ट में एक पोस्ट कोविड की बात करके मैं बात खत्म करता हूँ। विनोद भाई प्रजापति करके 39 ईयर की एज थी, अहमदाबाद की एशिया की सबसे बड़ी सिविल अस्पताल जो गुजरात गवर्नमेंट रन करती है, वहां पे एडमिट थे। करीबन 24 आवर ऑक्सीजन जा रहा था, उसके बाद भी 84 SpO2 उनका 84 रहता था। हमारे पास है क्योंकि उसमें सब एडमिट थे तो वो सब स्क्रोल चलता रहता है कंटिन्यूस, बहुत सारे फोटो निकाल के रखे हुए थे कि SpO2 84 था। करीबन 18 दिन से पेशेंट एडमिट थे, श्वास कष्ट था 4+ थी, पोस्ट कोविड स्टेटस था, कोविड नेगेटिव हो चुका था लेकिन लंग का इन्वॉल्वमेंट 80% था। इसकी वजह से उनकी खांसी बंद नहीं हो रही थी और ये कंडीशन इतनी खराब थी, HRCT स्कोर भी शुरू में 10 था, उसके बाद में जब हमारे पास आए तब 18 था, इतनी खराब कंडीशन हो चुकी थी। और जब मेरे पास आए तो वो 13 अप्रैल करीबन 2.5 महीने पहले की मैं बात कर रहा हूँ, 2.5 महीने अहमदाबाद की सबसे बड़ी एशिया की सबसे बड़ी सिविल हॉस्पिटल में एडमिट थे। 13 अप्रैल को हमने ट्रीटमेंट शुरू की, उसी दिन 3 डोज बांधने के बाद रात को जो आया था 84 वाला पहली बार बढ़ के 85 SpO2 हो चुका था, फिर दूसरे दिन सीधा 90 से 91 हो चुका था सिर्फ एक दिन। उसके बाद 15 तारीख को 92 से 95, उसके बाद में दूसरे दिन 97 to 98 और पांचवें दिन में नो O2 लेकिन हॉस्पिटलाइजेशन था। हॉस्पिटल में एक दिन उन्होंने ऑब्जर्वेशन में रखा था कि चलो देखते हैं, शायद इमरजेंसी हो गई तो वापस लाना ना पड़े क्योंकि जगह की बहुत दिक्कत थी, कहीं पे भी जगह नहीं, बेड नहीं मिल रहे थे। तो इसीलिए पेशेंट ने बोला कि नहीं सर ऐसे, तो पूरा एक दिन हॉस्पिटल आई लेकिन विदाउट ऑक्सीजन, और फिर छठे दिन में डिस्चार्ज कर दिए थे 18 अप्रैल को। हमारे पास 13 अप्रैल को आए थे और 18 अप्रैल को डिस्चार्ज करवा चुके थे। यहाँ पे भी हमारा 2 बार अटेंडिंग डॉक्टर के साथ पल्मोनोलॉजिस्ट के साथ जैसे झगड़ा हो चुका था, वो बोलते थे कि हम दवाई नहीं देंगे, तो मैंने बोला पहले उनको कन्विंस करो, कन्विंस नहीं होते हैं तो झूठ बोलो, दूसरी भाषा में बोलो उल्लू बनाओ, कुछ भी करो लेकिन दवाई भेजो। बाहर से कूट के वो जब टिफिन जाता है ना तो जो अचार की डब्बी छोटी सी होती है तो उसके साथ में जैसे वो अचार वगैरह देते हैं ना थोड़ा सा खाने के साथ में, तो इसमें ऐसा करके शहद डाल के मिक्स करके दे दो, सब हमारी भस्म रस औषधियां दे दी और दवाई शुरू कर दी, तो पेशेंट 6 दिन में डिस्चार्ज हो चुका था। ऐसे करीबन सिर्फ दूसरे कोविड काल में 32 पेशेंट को बहुत बड़ी गवर्नमेंट हॉस्पिटल और प्राइवेट हॉस्पिटल में से हमने करीबन 2.5 महीने में 32 पेशेंट को डिस्चार्ज करवाए हैं जो हॉस्पिटल में एडमिट। ये मेरा रस औषधि के ऊपर अनुभव का बात यहाँ पे खत्म हो रहा है। दूसरी एक बात मैं कुछ रस विद्या की मैं बात करता हूँ। रस औषधि के ऊपर आंख बंद करके भरोसा करो, आंख बंद करके। नागार्जुन जी ने क्या बोला था, रसे सद्धे करिष्यामि निर्दारिद्रम निर्गतम जगत। कौन यूनो तो अभी बोलते थे कुछ दशकों पहले कि पूरे वर्ल्ड में हम बीमारी को दूर करके स्वास्थ्य की स्थापना करनी है, लेकिन 8वीं सदी में नागार्जुन ने यह कहा था कि रसे सिद्धे करिष्यामि, भारत से इतनी सिद्धि मैं प्राप्त करूंगा निर्दारिद्रम, मेरे देश को गरीबी से निकाल दूंगा, निर्गदम गद यानी रोग, निर्गदम ये मेरे देश को रोग से रहित बनाऊंगा, ऐसी प्रतिज्ञा लेके रखी थी। ऐसे महान परंपरा के हम वाहक हो सकते हैं, आंख बंद करके भरोसा कीजिए, पूरा जोखिम उठाइए। और जिंदगी में अगर मेरे शब्दों में कुछ भी मेरे शब्दों की वजह से आप में जो भी है ताकत आई हो, मानसिक बल मिला हो, तो मेरा ये आज का जो लंबा लेक्चर है वो तो सफल हुआ है। और लास्ट में एक बात बोल के कंक्लूड करूंगा,
बीच में मैंने बोला था कि सबलिंगुअल औषधि जो यहाँ पे अभी नाइट्रोकॉन्टिन ग्रुप की रखते हैं उसमें कहाँ पे है वो मैं रेफरेंस भूल गया हूँ, लेकिन मधुच्छिष्ट बी वैक्स हनी हनी का जो वैक्स होता है उनका रेफरेंस है इतना मुझे याद है। मैं ढूंढने की कोशिश करता हूँ लेकिन नहीं मिला। शास्त्रों में मैंने कहीं पढ़ा है क्योंकि बहुत शास्त्रों मेरे सब सब संहिता वगैरह पढ़ने की आदत है, तो बीज वैक्स का रेफरेंस है उसको जिह्वा के नीचे रख के इतना तुरंत जल दे सकते हैं। तो इसीलिए हमारी सहस्त्रकोटी अभ्रक भस्म, हमारी हृदयारण्य रस, हमारी नागार्जुनाभ्र रस, बहुत सारी ऐसी औषधियां जिसमें ब्रेथलेसनेस कार्डियोलॉजिकल ये इम्प्रूवमेंट जब इन्वॉल्वमेंट होता है, रेस्पिरेटरी इन्वॉल्वमेंट होता है, तो हम जिह्वा के नीचे थोड़े से ब्लड प्रेशर 200 के ऊपर जा रहा है तो कुछ ऐसी औषधियां हैं कि आप जीभ के नीचे आयुर्वेदिक औषधियां रस औषधियां रख के कुछ सेकंडों में कुछ मिनटों में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं। इनके साथ में मैं कंक्लूड करता हूँ। जय गौरी महेश्वर, जय उमा महेश्वर, जय गौरी शंकर, जय शिव शक्ति, जय धन्वंतरी भगवान, प्रणाम। प्रणाम सर। सर ये लेक्चर हमारे सबके लिए एक संजीवनी है। आपने हमारे कण कण में बहुत मतलब जोश भर दिया, ऐसा लगता है कि अभी रस औषधियां घोटने बैठ जाएं हम, इतना वो आ गया है। और एक मुझे दोहा याद आ रहा है, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागे पाऊं, बलिहारी गुरु आप पढ़े गोविंद दियो बताए। इट मीन्स व्हेन गॉड एंड टीचर आर स्टैंडिंग एक साथ जब खड़े हैं हम किसके पाँव छुए। तो आपको हम गुरु मान के, डॉक्टर गोपी कृष्णन सर को हम गुरु मान के आपके चरण स्पर्श चरण वंदन करते हैं। सर आशीर्वाद रखिए, आपसे बहुत सारे सेशंस की उम्मीद है। प्रणाम सर। और सर ये बहुत अच्छा लेक्चर था और इसमें आपने हमें एक चीज सिखाई है कि हमें एक रस औषधि को क्यों देना है, किस लिए अभ्रक भस्म देना है। बच्चे ज्यादातर फॉर्मूला लिखते हैं, इसमें क्या बताओ सर, इसमें बताओ, इसमें बताओ। वो कॉपी कैट वाला सिस्टम हमें नहीं करना है। हमें वो आपने इंड्यूस करवाया है कि अभ्रक भस्म इस कंडीशन में देना तो मैंने क्यों दिया। और आपने पूरा अपना सब कुछ ज्ञान, जो 25 साल का ज्ञान था, वो सर आपने बिना पानी पिए बिना खाना खाए आपने हमें 2 घंटे के सेशन में बताया है। हम इसके लिए आपके ऋणी रहेंगे हमेशा सर। यस सर, मेरे को मालूम है सर। सर हम सब लोग साथ ही खाएंगे सर। सर बहुत अच्छा सेशन था सर। और ओवर टू गोपी कृष्णन सर। या सर, इट वाज अ स्प्लेंडिड प्रेजेंटेशन, बहुत अच्छा था सर। क्वेश्चन आपको पूछना है तो शायद और 2 घंटा लगेगा उतना क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस है। सर आपको कोई एतराज नहीं है तो हम पूरा क्वेश्चंस को कॉपी कर रहे हैं। वी वुड लाइक टू पोस्ट दोस क्वेश्चंस इन अनदर सेशन, क्योंकि पूरा डिटेल्ड है क्वेश्चंस का और लगभग हमको 40-50 क्वेश्चंस मिला है। अच्छा अच्छा। तो वी हैव ना, तो क्योंकि फेसबुक में भी है और अभी फेसबुक में भी लगभग वी आर हैविंग मोर देन 5000 व्यूअर्स। ओह ग्रेट। तो उसलिए बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। सर इफ यू डोंट माइंड, हम इसको क्वेश्चन को और एक सेशन रखें और ताकि पूरा क्वेश्चंस को हम आंसर करें और उसको भी रिकॉर्डिंग हम फेसबुक में डाल देते हैं, शायद लोगों को तक वो पूरा पहुंच जाएगा। जरूर। I granted your appeal and कोई भी दिन आप बोल दीजिए, इसका सिर्फ क्वेश्चन आंसर में हम रखेंगे। वो सबसे अच्छा होगा सर। That is good। शायद ये संडे रात को मेरा एक दूसरा आयुष दर्पण में भी एक लेक्चर होने वाला है, ये संडे या फिर नेक्स्ट, अभी वो मुझे डिसाइड करके बोलना है। तो इसीलिए संडे के अलावा कोई डे रख लेंगे तो चलेगा। बिल्कुल सर, हम वी विल इंटरेक्ट विथ यू सर। और अभी जो हमको क्वेश्चंस मिले हैं, वी आर कॉपिंग ऑल दोस क्वेश्चंस और ये क्वेश्चंस को पूरा हम इसमें कर लेंगे। वी विल आस्क दोस क्वेश्चंस
अगर अभी जो डेलीगेट्स इधर लॉग इन हुए अगर वो रहे या उस दिन लॉग इन में नहीं रहे तो भी ठीक है, वी विल आस्क देयर क्वेश्चंस और ये क्वेश्चंस को हम रिकॉर्ड कर अपडेट कर देंगे एंड वी विल हैव इट अवेलेबल इवन इन आवर वेबसाइट लाइक iir.co.in विल हैव इट अवेलेबल. इट विल बी ए वीडियो व्हिच कैन बी अब्सॉर्ब्ड बाय एनी टाइम इन लाइफ टाइम फॉर फ्री ऑफ कॉस्ट सो दैट इट कैन रीच टू द मैक्सिमम पीपल. ये तो बहुत ही अच्छा प्रेजेंटेशन था सर, बहुत ही प्रैक्टिकल ओरिएंटेड वाला था और सबसे इम्पोर्टेंट है आपने एग्जाम्पल्स टेक्स्ट बुक का नहीं अपना अनुभव का दिया, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज है क्योंकि टेक्स्ट बुक तो है, ये हमारा गाइडलाइंस है और हमारा आधार है लेकिन उसको हमको क्लिनिकल इंटरप्रेट करना है, कैसे पेशेंट में हमको देना है, ये सभी बहुत ही इम्पोर्टेंट मैटर है जो आपने अपना अनुभव के रूप में आपने दे दी. So this is a wonderful presentation for us. So aapka aur bhi sessions hum bahut ichchuk hai. We want to learn more from you. Aur bhi jyada sessions aapko hum invite karne wale hai ye forum mein. So please aap hamare liye enlighten kariye aur hamara jo delegates hai usko aap encourage karte rahiyega. So we would like to have more sessions, sir. Aur wo swarn wala bhi jo hai wo bhi shayad agle hafte. Yes sir, next week. हाँ वो भी अवेटिंग रहेगा तो ये बीच में ये क्वेश्चन आंसर वाला आ जाएगा. यस सर, यस सर. तो एक क्वेश्चन आंसर वाले एक आ जाएगा सर और एक स्वर्ण का फॉर द इंफॉर्मेशन ऑफ ऑल द डेलीगेट्स वी आर हैविंग वन मोर सेशन ऑफ वैद्य राजेश ठक्कर सर ऑन द स्वर्ण योगास यूज्ड इन क्लिनिकल प्रैक्टिस. वी विल बी शेड्यूलिंग इट बाय नेक्स्ट वीक एंड वी विल बी अपडेटिंग इट इन द फेसबुक पेज. यू प्लीज विजिट इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेद एंड रसशास्त्र the Facebook page where you have all the details being posted and you can log in from there into the Zoom class or into the live sessions on the Facebook page you'll get more updates. So do visit the website as well as the Facebook page for more details because we are expecting to have one session from sir on the questionnaires, one more session on the Swarna Yogas used in routine clinical practice. Because there are lots of things which we want to discuss and we will get more sessions from sir even in the future. Yeah. So, thank you very much, sir. It was really great to be with you. Aur bahut acha raha aapko idhar milne ke baad ye forum par. Hriday se aapka aur Jyoti ji ka bahut aabhar, Pallavi ji ka bahut aabhar. Mujhe iske liye aapne chuna aur mujhe jo mauka diya uske liye hriday se pranam. थैंक यू सर. यहाँ पे कुछ कहना चाहेंगे. हमारा जो वेबसाइट है www.iiar.co.in इस पे बहुत सारे सेशंस चल रहे हैं जिसमें रस औषधि से रिलेटेड डाउट्स जो बच्चों के रहते हैं. महारस का सेशन है, उपरस का है, क्रियाकाल, एडवांस डायबिटीज कोर्स, बहुत सारे कोर्सेस चल रहे हैं जिसको हम ताउम्र सुन सकते हैं और हमारे क्लिनिकल प्रैक्टिस में यूज कर सकते हैं. आप एक लाइव एग्जाम्पल हो कि नॉलेज और कॉन्फिडेंस होना चाहिए. डिग्रीज एक साइड में रह जाती हैं सर. बहुत सारे पीएचडी स्कॉलर्स भी नहीं इतना गट्स ले सकते हैं और आपने वो करके दिखाया है. आप हमारे लिए रियल इंस्पिरेशन हो सर एंड होपफुली आपको बहुत जल्दी हम फिर से ज्वाइन करेंगे. एंड व्यूअर्स प्लीज विजिट आवर वेबसाइट. ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है, ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है जिसमें डॉक्टर गोपी कृष्णन सर अपना पूरा एफर्ट लगा रहे हैं, हमारी पूरी टीम पूरा एफर्ट लगा रही है कि हम में कॉन्फिडेंस आए. हम सब प्रैक्टिशनर्स हैं, हम में ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए. थैंक यू सर. प्रणाम गोपी कृष्णन सर. प्रणाम राजेश. प्रणाम गोपी. और सबसे इम्पोर्टेंट है सर जो हमको मालूम है या हमारा अनुभव के रूप में हमने सीखा है अपने जिंदगी में, इसको हमको शेयर करना चाहिए. अगर वो हमारे अंदर ही बस जाएगा, उसका सीक्रेट या पेटेंट ही रख जाएंगे हम खुद, तो हम लिटरली हम इलिटरेट है क्योंकि हम दूसरों को नहीं दे पा रहे हैं. तो इसका मतलब है कि यू आर रियली ए बेगर. आई एम सॉरी टू यूज दिस वर्ड, लेकिन आपने पूरा एकदम इसको ओपन कर दिया और आपका जो भी है पूरा अपना नॉलेज आपने शेयर कर दी. तो हमारा साइड का सबसे इम्पोर्टेंट मैटर यही है, वी डोंट हैव सीक्रेट्स. जो भी है वी विल शेयर इट. शास्त्र के लिए जीना है. बिल्कुल सर, बिल्कुल है सर. वी ऑल आर हैविंग अमृत कलश. हम रहे ना रहे आयुर्वेद की मसाल जलती रहनी चाहिए.
बिल्कुल सर, हम 150 करोड़ पीपल है सर इंडिया में, तो आप आप गुजरात में प्रैक्टिस कर रहे हैं, कर्नाटक में प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो हमारा पेशेंट तो उधर आता नहीं, तो इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मैं एक मजाक करके बोलता हूँ कि डॉक्टर हाउस बनते हैं तो वैद्य हाउस बनेंगे, एक एक बिल्डिंग में 10-10, 12-12 वैद्य क्यों भी काम कर सकते हैं। हमें एक दूसरे तो हमारी तो स्पर्धा ही नहीं है, हमें तो स्पर्धा करनी है ऐसे बड़े बड़े जो अकालोग आपको समझते हैं उनके साथ स्पर्धा करनी है, उनके पेशेंट हमारे पास खींच लेने हैं। बिल्कुल सर, ये सत्व मार्ग है तो पेशेंट को भी इसमें है, और सबसे इंपॉर्टेंट है रसरत्न समुच्चय में पहले चैप्टर में आचार्य ने बता दिया, जो भी पारद का योग खाया और शायद सोच लीजिए वो मर भी गया तो भी शाश्वतम पुण्यम, वो तो जाने वाला है स्वर्ग को ही जाने वाला है, तो मरने के बाद भी हम इसका फायदा करा रहे हैं, वी आर बेटर देन द इंश्योरेंस कंपनीज पॉसिबली। ओके थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। So thank you very much, all the delegates, for being with us on Indian Institute of Ayurveda and Rasa Shastra. Do visit us to know more of the updates. We'll meet back again. We have many sessions to come across. We have more sessions on Agada practice, a clinical perspective on Monday and Tuesday, that is on 7th and 8th of the next week. We are having some courses on the geology. We are having more sessions like even of Rajesh Chakkar sir. We are having it by next week. So many sessions are being planned up. So we have one more on Panchakarma Vyapad by Awad sir in the next week. So we have many sessions to come up in future. So please be uplinked with Indian Institute of Ayurveda and Rashastra. Thank you. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir.